Assalamu alaikum everyone. So welcome to the webinar on the impact of COVID-19 on Pakistan's economy, the way forward. So this webinar is co-managed by the ICRU and Department of Economics. Assalamu alaikum everyone. So welcome to the webinar on the impact of COVID-19 on Pakistan's economy, the way forward. So this webinar is in this webinar we have four guest speakers and we welcome all of them. So first of all I will introduce our guest speakers. The first guest is Dr. Rahman. He is chairperson and professor of economics in Department of Economics, UMT. Second honorable guest is Mr. Musharraf Iqbal Khwaja Sahab. He is a senior vice chairman of Pakistan Hosiery Manufacturing and Exporters Association. And then we have Honorable Sir Asad Naseer Malik Sahab. He is chairman, Pakistan Gloves Manufacturers Association, and also principal of SCAN School of Accountancy, Siarpur campus. Then we have Honorable Sayyed Shujaat Ali. He is former chairman of Pakistan Leather and Garments Manufacturers and Exporters Association. And he's CEO of Designer Pakistan. Welcome all of you. We are grateful for your presence in this webinar. And the theme of the webinar is to assess the impact of the pandemic COVID-19 on the Pakistan economy, and further on we will discuss what are the solutions and opportunities for bringing the economy out of the recession. So I would like to start with Salawat-e Quran Park. So I would like my colleague to come forward and start with the recitation of Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم جزاك الله. So I would like to invite Dr. Fizur Rahman to please share your valuable knowledge regarding the topic in front of us. So kindly Dr. Fizur Rahman, please share and let us learn from your experience. Mm-hmm.
हाँ जी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम सर ओके लेट्स स्टार्ट ओवर यू नो इंपैक्ट ऑफ कोविड 19 ऑन पाकिस्तान इकोनॉमी एंड माय प्रेजेंटेशन विल बी द सीक्वेंस ऑफ माय प्रेजेंटेशन विल बी Number one, global economic impact of COVID-19. Second one is looming threats of global recession impact on economic activity. And the third one is COVID-19 and Pakistan economy, cost, factor-wise and area-wise. Then we have to go for the benefits. Sabrun Tamlu. Then I will present world's response, then Pakistan response, protecting businesses. A policy dilemma, I will talk about that one. And the last thing is a policy framework for mitigating the impact of COVID-19. If you look at the global economic impact, we can see, you know, in this graph, three colors. First color is blue line. That explains the expected economic growth without coronavirus. Then we have orange line that explains the scenario with coronavirus. And the third line is, which is a light blue line that explains the risk scenario. So these are the three important parameters which we are going to deal with. So the first thing is the light blue line shows the scenario, risk scenario, and the blue line, that is, you know, expected economic growth when there is no coronavirus. Just for your information, and the orange line that explains the baseline with the scenario with the coronavirus. In case of baseline, we can observe one point very clearly, that the world's GDP growth rate is estimated to go down from 2.9% to 1.5%. Whereas in case of risk scenario, it is expected to be 0.5%. It can be observed that in case of risk scenario, the expected growth rate in USA, UK, and major countries of Europe and Japan is negative, which is an indication of alarming situation. Interestingly, you can observe India is not going to be affected badly as compared to Europe and US. Another important point which is notable is that with coronavirus, the Chinese economic growth is expected to decline from 5.8% to 2.8%. While economic growth of USA is expected to be less than 1%, which omens the following forthcoming recession in the world. If you look at the graph here, global GDP drops into recession territory, annual percentage change. As I have already shown you earlier, that the world GDP is expected to be 1.5% with coronavirus. This growth rate is less than 2% threshold of recession, which indicates that two alarming situations might come up. First one is
The growth rate of world GDP is less than 2% in 2020, and risk scenario is 0.5%. The second, which is also very alarming situation, the slope of graph is negative, which reveals that intensity, severity, and large length of recession, which might have long-lasting impact on the lifestyle of people due to poverty, unemployment, low income, and high inflation, etc. Looming with the global recession. Global growth will drop from 2.4% against 2.9% in 2019. OECD. Economic growth in East Asia Pacific region will go down to 2.1%. Against the projected 5.8% if economy recovers from pandemic. Otherwise, it will be in negative. World Bank. Estimated economic loss at global level is $360 billion. That's World Bank. Income losses are expected to exceed $220 billion in developing countries. 55% of the global population having no access to social or protection, UNDP. 75% of people in least developed countries lack access to soap and water. Look at the impact on economic activities. Direct disruption of global supply chain. That's the first point. Weaker final demand for imported goods and services. Another alarming situation. Wider regional declines in international tourism and business travel. Next, risk aversion in financial markets leading to decline in prices. COVID-19 has caused the Pakistan economy. The State Bank of Pakistan had already revised the GDP downwards growth rate to 3% from an earlier estimates of 3.5% for the fiscal year 2020. The Asian Development Bank has also lowered its projected growth rate to 2.6% from an estimated 2.9%. World Bank has revised it downward to 1.1%. And initial loss of equity is $2.5 billion. Between 12.3 to 18.5 million layoffs in sector wise, area wise, its impact. Currently, 55 million people are living below poverty. 120 million may come under the poverty trap. 50% of the total population unemployed. As per PIDE report, about 20 million workers will lose their job. But this report has a little bit, you know, criticism from the policymakers and the academicians that they have assumed that government will not take any kind of
action or measure to control the unemployment problem, so that they say, you know, 20 million workers will lose their job because of this, you know, assumption that the government impact is not, you know, much, or the other countries, you know, like World Bank, IMF, and some other Asian Development Bank and other countries, they also are giving some kind of loans to Pakistan for the revival of Pakistan economy. So according to World Development Indicators 2019, total labor force is almost 75 million. So out of these, you know, a considerable part of the labor force will be unemployed because of the COVID-19. Next one is tax revenue. Initial target rupees 5.5 billion for fiscal year 2019-2020, but total correction from July to March, that was only 3.05 billion. Missed the 9-month revenue target by 470 million. Loss of rupees 380 billion is expected during April-June FBR report. If we look at the remittances, fiscal year 2018-19, $21.8 billion. Target of fiscal year 2019-20, that was $22 billion. Let's see the impact. From July to February, received $15 billion. Expected loss is $1 to $2 billion. 38% of Pakistan workers abroad are in danger zone, and remittances may go down if lockdown extends in Gulf countries, Europe, and America. This is also alarming situation for Pakistan. Similarly, due to lockdown, impact on agriculture, let's see that. Due to lockdown, corn crop might hit hard. It is a major grain for poultry, feed, and dairy industry. Food processing industry is being hit due to logistic blockade. Due to containment of air operations, export of fruits and vegetables is also being hit. Unavailability of imported seeds, pesticides may also have an impact on the production and productivity of the agriculture sector. 90% of raw material come from China. It may hit if trade may not resume with China for the steel industry. Automobile industry already suffering from high taxes and devaluation of PAC due to lockdown. Toyota, Pakistan, Honda Pakistan, Suzuki and other have shut down their production factories. Cement industries, due to no trade, a loss of 0.8 million tons of exports of cement may occur from April to June. Number of shipments of chemicals and dyes are stuck at Chinese port, which may hurt textile industry, and it is because of the chemical and dye industry will have a bad impact. Pharmaceutical industry imports 95% of total of its raw material, majority from China. If trade does not resume, it may affect the production of pharmaceutical industry. COVID-19 and benefits to Pakistan. The IMF, under its debit financing instrument,
scheme approved a loan of $1.4 billion for Pakistan. Pakistan is also expecting to receive around $1.5 billion relief in the form of delay in repayment of loans to bilateral creditors. FATF has extended Pakistan's deadline for another 3 months, and the next review is expected to take place in September 2020. Pakistan's currency continue to gain value against the dollar. Here you can see clearly that American economy is also under stress. So because of that, the dollar may depreciate. Because COVID-19 has affected American economy also very badly. And it has also exerted bad impact on China and also on UK and also on, you know, European countries. So it is very simple that we can observe very clearly that you can say country where Pakistan export a lot, maybe more than $4 billion. Sometimes, you know, second partner of where we export our product is China, and the third one is UK. Unfortunately, all three countries are in problem. Reason is because COVID-19 hit badly, and this is the main thing. And another thing is this one, because they are the major trade partner of Pakistan, and Pakistan is exporting a lot of stuff to those people, so naturally they can affect the export performance of Pakistan. So here we can see Pakistan currency has a chance to gain value against dollar. And after a while, it may be, you know, association that it may be, you know, Pakistan rupee appreciated. The hard flow of cash has now started to move back to Pakistan's Pakistani market. That's also very important point, because most of the investors in foreign country, they believe because the intention is just to benefit from their whatever the money they have. So naturally, in Pakistan, the rate of interest is relatively low of cash, hard cash from some other countries. So that might be, you know, the unprecedented drop in oil prices, which accounts for a quarter of Pakistan's total imports. So that was a blessing from this guy. Allah subhanahu wa ta'ala has given us an opportunity. On one side, our import bill has gone down. On other side, the consumption of chemicals, they have been reduced. So this is the, you know, important thing that we can, it will help, you know, in bridging the gap between exports and imports, which is the deficit in balance of trade in Pakistan economy. Industrial benefit from COVID-19. The demand sale of the following industries have significantly rising during COVID-19 period. Pharmaceutical,
detergent industry, personal care products, sanitizer, medical equipment, online businesses. They have, you know, this COVID-19 that they can develop their industries on sound footing. So this is, you see, the industry's benefit for Pakistan from COVID-19. World's response. If we look at the situation, all areas of comprehensive laws, rule regulations are formulated and implemented, covering all areas from economic relief to cash disbursement, etc. The United States Congress, for example, passed the coronavirus aid relief and economic security CARES action on March 3 to provide $2 trillion for a package under which millions of Americans, many of whom are judgment debtors, are to receive economic impact payment from the Department of State. You see, America has, you know, tried to take certain effective measures just to give a kind of relief to the American citizens so that they can, you know, be in a position to cope with the COVID-19 pandemic. China, while leading the medical fight against outbreak, has also given immediate tax breaks to support manufacturing operations, service industries, and those facing disruptions to transport workers affected by time travel. In many areas of the country. So, you know, China has also tried to fight against the COVID-19 through immediate tax break, particularly to the medical, pharmaceutical industries, service industries, and those facing disruption because of the transport workers. So, this is, you know, very important point. The Chinese companies that supply and store meat, vegetables, and eggs, and daily necessities of life are given reduction in value added tax, real estate taxes, and urban land use taxes. So these are the certain points, steps, measures taken by the government of China just to give the relief to its citizens and its industries. Pakistan almost gave a stimulus package of 1.13 trillion, which is equal to 6.76 billion dollars for rescue, and that may become a stimulus package for the country. An amount of 50 billion, which is equal to 298.94 million, has been set aside to purchase medical equipment, using technology to create awareness. That's another important step taken by the government of Pakistan. The government plans to temporarily abolish all tax on food items, a significant reduction in oil prices, payments
of utility bills has been deferred for 3 months for the household with the bills falling below a certain threshold. So these are, you know, some of the important steps taken by the government of Pakistan to overcome the problem of COVID-19 and its intensity and try to protect its poor class of the society by distributing no money in the form of a stimulus package, or particularly to the poor class of the society. And at the same time, government has given some kind of tax relief and payment of utility bills, deferment for the 3 months, and also abolished taxes, particularly on food items, and reduction in oil prices. So these are these major steps taken by the government. A sum of rupees 50 billion, which is close to 298, has been earmarked for government-run utility store to ensure constant availability of food and other necessities of life to the people. That would be 280 billion, that is equal to $1.68 billion, has been allocated to ensure wheat farmers do not face cash flows and to smooth wheat procurement. Furthermore, government provides an emergency cash transfer of rupees 1,200 compared to a minimum legal monthly of 17,500 using data analytics. This is, you know, really a very important point for the government to overcome the intensity or the intensity of the COVID-19 impact. So if we look at the protecting fiscal mix, tax break for the business, financial support via utilities, fuel and transport subsidies, concessions, and tax refunds to protect exporters and business partners. It means exporters and for the industrialists, so that economic activity can be revived without any delay. The government has also announced $7 billion, which is equal to $600.42 million. Just for SMEs, which form close to 90% of all enterprises in Pakistan and generate 40% of non-agricultural employment. The State Bank of Pakistan has refinanced facility to fuel new innovation. That's a very good initiative, particularly for the educated youth. They should get the benefit from that and try to, you know, help the government in controlling and reducing the intensity of COVID-19. This will offer subsidized loan to the manufacturing sector and the finance facility to allow banks to get loans at zero markup, which they can offer to hospitals at 3% for 5 years. The State Bank of Pakistan has also reduced the rate of interest to 9%. And it is expected that government of the State Bank of Pakistan will also reduce more the interest rate just to facilitate the business enterprise. If we look at the situation of
protection by the government, import duties have been waived on 60 medical products for 3 months. That is from 20 to 6 months. It means from March 20 to June 20. Export of anti-malaria medicines and personal protection. Exports of masks except N95 and PPE and sanitizer products. Reduction of import duties on construction and building material. Reduction of taxes on sales, purchase of property, etc. Around $290 million. Cash subsidy given to export sectors to compensate for lost revenue. A more rapidly you want to contain the virus, then more severe lockdown has to be and more severe disruption to economic activity. This is the chief economist, American economist, at the export economic opinion of this thing that lockdown is highly important for controlling COVID-19. And policy framework for mitigating the impact of COVID-19, policy instruments and social protection, monetary policy, fiscal policy, financial and regulatory policies, and target outcomes are flattening the human suffering curve, flattening the recession curve, flattening the bankruptcy curve, etc. Since Pakistan does not depend partly on the export sector, it is therefore can be recovered speedily through demand pull policy tools like expansionary monetary and fiscal policies. The maximum can be utilized to upgrade the health system to better care of people have suffered. Finally, fiscal policy may be used to fight the recession. Policy gave it up to 5%. Thank you very much. Thank you very much, Dr. Fizur Rahman. That was a very knowledgeable session. Hopefully, we will learn a lot from you. And now I would like to invite Honorable Sir Musharraf Iqbal Sahab, if he can hear us. Well, I will welcome you to stage. Assalamu alaikum ji. Mera naam Khwaja Musharraf Iqbal hai. मैं पाकिस्तान हौजरी मैन्युफैक्चरिंग एसोसिएशन और एक्सपोर्ट एसोसिएशन का सीनियर वाइस चेयरमैन हूं और बेसिकली एक इंडस्ट्रियलिस्ट हूं जिसमें मैं गारमेंट और टेक्सटाइल का एक वर्टिकल यूनिट है जो सियालकोट में रन करता हूं और उसका एक यूनिट लाहौर में भी है और तकरीबन 90 से मैं पाकिस्तान की गारमेंट और जो टेक्सटाइल और स्पोर्ट्स इंडस्ट्री है उसमें मैं इन्वॉल्व हूँ. हमारा ये सेमिनार जो है इसको डॉक्टर हफीज साहब ने जो पूरी ब्रीफिंग दी है उसको मद्देनजर रखते हुए सिचुएशन ये है कोविड 19 के बाद या इसकी मौजूदगी में हमारे पाकिस्तान में क्या इम्पेक्ट आएगा और हम क्या चीजें फेस करेंगे. चूंकि मैं गारमेंट और टेक्सटाइल इंडस्ट्री से रिलेटेड हूं तो मैं थोड़ी उस हवाले से बात करूंगा जो फैक्ट्स और जो हकायक हम फेस कर रहे हैं या फेस करेंगे. जो हमारी ऑब्जर्वेशन है कि अगले 3 साल तक तो हमें इन ये कोविड 19 का जो इफेक्ट्स हैं वो बेयर करने पड़ेंगे.
टेक्सटाइल के हवाले से देखा जाए तो पाकिस्तान से जो हमारी मेन इंडस्ट्री है गारमेंट की और टेक्सटाइल की, इसकी जो एक्सपोर्ट है ये ऑल ओवर अमेरिका और यूरोप में बहुत ज़्यादा रही है। इस वक्त जो प्रॉब्लम हम फेस कर रहे हैं वो इमीडिएट तो ये है कि हमारे जो बायर्स हैं, जो क्लाइंट्स हैं, उनकी तरफ से जो हमें ओपिनियंस और एडवाइजेज हैं वो ये है कि 50% बिजनेस रिडक्शन के जो हैं वो तो कंफर्म हैं कि 2020 और 2021 में जो हमें एक्सपेक्टेड ऑर्डर्स होते हैं उसमें जो रिडक्शन है वो 50% तो कंफर्म है। लाइक एक यूनिट अगर एक साल में 1 मिलियन गारमेंट बनाता था तो उसके आधे ऑर्डर जो हैं वो कैंसिल हैं। ऑर्डर कैंसिल होने का मतलब यह है कि आपकी जो है आधी मैन पावर जो है उसको ले ऑफ करना पड़ेगा। उसके बाद जो दूसरा हमें प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है कि हमारे ट्रेंड जो पाकिस्तान में है, हम क्रेडिट पे बहुत सारा काम करते हैं तो एसएमईज बहुत ज्यादा इफेक्ट हुए हैं, जिनसे ये है कि उनकी पेमेंट्स जो हैं, जो टर्म्स अगर 30 डेज, 60 डेज, 90 डेज या 20 डेज हैं तो ये डबल कर दी गई हैं। फर्ज करें अगर किसी की 30 थी तो 60 पे चली गई, 60 वाले की 120 पे चली गई, तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम भी फेस की जा रही है। सो आने वाले 3 सालों में हमारे जो तीनों कैटेगरी के इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो ए, बी और सी कैटेगरी में आते हैं, जिसमें बी कैटेगरी वाले तो एसएमईज हैं और सी में तो बिल्कुल जो छोटे से कैपिटल से काम करते थे, उनका सर्वाइवल तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो जो बड़े ग्रुप्स हैं वो किसी ना किसी तरह सर्वाइव करेंगे। अगर वो डिवर्सिफाई मेडिकल के उसमें मसला होगा, हमारी आरएनडी पहले ही बड़ी स्लो और बड़ी ही सुस्त होती है और एक प्रोजेक्ट को छोड़ के दूसरे प्रोजेक्ट में जाने के लिए इट टेक्स लॉट ऑफ एफर्ट्स, लॉट्स ऑफ टाइम, ये भी इतना इजी नहीं होगा। और प्रोटेक्टिव गेयर्स में जो डॉक्टर हफीज साहब की एक मैंने लिस्ट देखी है जिसमें चाइना हमसे क्वालिटी में और डिलीवरी में बहुत बेहतर है और प्राइस में शायद हमें मीट करना मसला हो जाएगा। हमें करना क्या है, हमें जो इसमें करने वाली जो सिचुएशन है कि ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सपोर्ट्स तो हमारी डिक्लाइन होंगी, हमें प्रॉब्लम्स आएगी। हमें एक पहले भी बहुत बड़ा मसला था कि हमारे क्लाइंट्स पाकिस्तान में ट्रैवलिंग नहीं करते थे, ट्रैवलिंग तो अब बिल्कुल ही खत्म हो गई ना। हमारा ये बहुत बड़ा मसला था कि हमारे क्लाइंट्स पाकिस्तान में नहीं आते थे। चलो हम दुनिया में अपनी प्रोडक्ट जो है वो इंट्रोड्यूस करवाने के लिए जो है वो शोज करते थे या जैसे भी है, लेकिन वो तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। तो ऑनलाइन बिजनेस में जो जंप इन करेगा वो अपनी मार्केटिंग तो कर सकते हैं, लेकिन सिचुएशन ये होगी कि अगर आप मार्केटिंग कर भी लेते हैं तो इंटरनेशनली यूरोप और अमेरिका में आपके पास प्लांटेशंस और जो आपकी डिमांड है वो रिड्यूस होगी। इसमें जो बहुत बड़ी मार्केट हमें देखनी पड़ेगी कि दुनिया के वो खित्ते जहां पे कोविड-19 ने उतना इफेक्ट नहीं किया वहां पे अपनी मार्केट तलाश करें और जो जो प्रोडक्ट हम वहां बना सकते हैं, बेच सकते हैं, डिवर्सिफिकेशन करके हम कोई चीज प्रोड्यूस भी कर सकते हैं, तो एक तो वो मार्केट इस देखी जाए। दूसरी जो सबसे बड़ी मार्केट है या जो मैं समझता हूँ कि हमारे लिए सर्वाइवल है वो ये है कि हम नेशनली यानी हम अपने मुल्क के अंदर अपॉर्चुनिटीज पैदा करें। जैसे गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बढ़ावा दिया है, हम उसमें अपनी आधी जो है, अब देखें तकरीबन 80 लाख जो है ना ये टेक्सटाइल गारमेंट में लेबर इन्वॉल्व है, तो इसमें 50% अगर ले ऑफ हो जाता है तो उसको किसी दूसरी इंडस्ट्री में तो जाना पड़ेगा,
तो इस तरह हमें अपने मुल्क के अंदर जो है बहुत सारे एवेन्यूज जो है वो खोलने पड़ेंगे, और इसमें बजाय कि हम एक्सपोर्ट को ही सिर्फ फोकस करें, हमें लोकल मार्केट में अपना शेयर जो है बढ़ाना पड़ेगा। बाकी गवर्नमेंट जिस तरह इस चीज को रियलाइज किए हुए है और एसएमईज को जो बेनिफिट्स दे रही है, इसका होना बहुत जरूरी था, है, और ये होना चाहिए। जैसे दूसरे ममालिक हैं लाइक बांग्लादेश, वहां पे गवर्नमेंट जो अपने इंडस्ट्री को बेनिफिट्स और जो वहां पे इंसेंटिव्स देती है, वो जितने इनको मिलेंगे मैक्सिमम, हम उतनी जल्दी इसको जो है वो कैटर कर सकते हैं। तो ये कोविड 19 जो है ये इफेक्ट करेगा आने वाले बहुत सारे सालों में, इसके लिए हमें प्रिपेयर होना है। और जो मैंने चीजें कुछ बताई हैं, ये इनको फोकस करने की जरूरत है। बहुत शुक्रिया जी। Thank you very much, sir. It was very, very knowledgeable session. We enjoyed very much. Next is Honorable Asad Naseer Malik Saab. If you can hear us, Mr. Asad Naseer Malik Saab. Assalamu alaikum, participants. I'm Asad Naseer Malik. I'm a chartered accountant by qualification. मैं अपना फैमिली बिजनेस देख रहा हूँ, दैट्स रिलेटेड टू ग्लव्स। आई एम चेयरमैन पाकिस्तान ग्लव्स मैन्युफैक्चरर्स एंड एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन। इसके अलावा टू पे बैक टू द सोसाइटी, आई एम आल्सो रिलेटेड टू एजुकेशन फील्ड एंड इन्वॉल्वड इन गाइडिंग द स्टूडेंट्स फॉर द सी एंड ACCA एजुकेशन। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं थैंकफुल हूँ ऑफ कोर्स इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट UMT और ICRU का, जो उन्होंने मुझे मौका दिया इतने इंफॉर्मेटिव सेशन में कि मैं अपनी इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर कर सकूँ। रिसेंट जो एक COVID-19 सिचुएशन है, आई एम एक्सट्रीमली थैंकफुल टू यू ऑल, और स्पेशली डॉक्टर फीजुर रहमान साहब की बड़ी इन्फॉर्मेटिव प्रेजेंटेशन थी विद ऑल द फिगर्स एंड फैक्ट्स। इसी तरह ख्वाजा मुशर्रफ साहब ने बड़ी डिटेल में इंडस्ट्री और SMEs और टेक्सटाइल सेक्टर के ऊपर जो है वो रोशनी डाली। तो अगर इस COVID-19 सिचुएशन को हम देखें, तो अगर मैं स्टैटिस्टिकली देखूँ, तो मैं आई वाज जस्ट चेकिंग, तो US मतलब इसकी जो सीरियसनेस है, US has lost 22 million jobs in last 4 weeks and it took them 10 years to just raise 20 million jobs. Aur jo expectation hai ki kitne ki hit padegi global economy ko, that's more than $9 trillion. Theek hai, uske alawa ek expectation hai ki half a billion people will be now below poverty line. ठीक है, और 2008 का जो रिसेशन, जिसको हम काफी ज्यादा कहते हैं जी बहुत सीरियस किस्म का रिसेशन था, तो लाइक इट्स इम्पैक्ट वॉज 0.1% ऑन द ग्लोबल इकोनॉमी। और अभी हर एक एक्सपेक्टेशन है कि अगर कंट्रोल में आ गया COVID-19 तो 3% हिट जो है ग्लोबल इकोनॉमी को तो कहीं पर भी नहीं गई, और अभी तक वैक्सीनेशन या उसकी रिकवरी उसकी कोई चीज़ सामने नहीं आ रही। सो इट इज़ अ वेरी वेरी सीरियस सिचुएशन जिसको ओवरऑल ग्लोबल लेवल के ऊपर जो है वो देखने की जरूरत है। और एक अच्छा इनिशिएटिव है दैट जितनी ज़्यादा ब्रेनस्टॉर्मिंग होगी पाकिस्तान के लिए बेहतर है, एंड ऑल ऑफ अस ऑन आर ओन इंडिविजुअल लेवल कलेक्टिव लेवल जो है वो हम कुछ अच्छे जो है वो प्रोएक्टिवली जो है वो चीज़ों को लेकर चलेंगे। अभी करंट सिनेरियो ऑफ कोर्स आपके सामने है, थिंग्स हैव हॉल्टेड, एवरीवन इज कन्फाइंड टू देयर होम्स या ऑफिसेज लिमिटेड तरीके से, जिस तरह है लॉकडाउन ओवर हुआ है बट स्टिल सोशल डिस्टेंसिंग इज देयर। चीज़ें इवॉल्व हो रही हैं, चीज़ें चेंज हो रही हैं, और चीज़ें ऐसे चेंज हो रही हैं कि शायद इससे पहले हमारी ज़िंदगी में भी ऐसी कोई सिचुएशन नहीं आई, और मे भी शायद आगे भी ज़िंदगी में ना आए। तो थिंग विल डिपेंड ऑन के चीज़ें किस तरफ जाएंगी, आया ये परमानेंट नेचर में है। अपेरेंटली इट सीम्स दैट जिस तरीके से चीज़ें मूव हो रही हैं, और वर्ल्ड बीइंग नाउ अ ग्लोबल विलेज, क्योंकि शायद ये सिचुएशन 1930 में नहीं थी when वो like Spanish influenza आया या उससे पहले ब्लैक डेथ था, तो चीज़ें बड़ी drastically मूव करेंगी and it might change the our lifestyles। ठीक है, तो उसके लिए एक बड़ी ही प्रोएक्टिव अप्रोच चाहिए हर एक एंड पे, इंडिविजुअल एंड पे भी, नेशनल एंड पे भी और ग्लोबल एंड पे भी, कि हम किस तरह चीज़ों को टेकअप करें, किस तरह चीज़ों से अपॉर्चुनिटीज़ निकालें।
तो करंट सिनेरियो में मतलब ऐसी सिचुएशन है कि देखें इस वक्त पाकिस्तान की जो करंट सिनेरियो था इकोनॉमिकली अगर हम बात करें तो फ्रैंकली हम काफ़ी हद तक टर्म ऑयल में थे, एवरीथिंग वाज गोइंग डाउन, हर चीज़ नेगेटिव उसमें जा रही थी। तो उसके अंदर ये जो सिचुएशन है जिसने मज़ीद इसको हॉल्ट कर दिया, आई थिंक कि अगर इस वक्त एक अच्छा थिंक टैंक, अच्छी थिंकिंग और एक अच्छा वीएन लेकर चला जाए तो शायद हम ना सिर्फ उस नेगेटिविटी को कवर कर सकते हैं लेकिन उसके अंदर से काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ भी निकाल सकते हैं। काफ़ी हद तक फैक्ट्स एंड फिगर्स जो है वो डॉक्टर साहब ने जिक्र कर दिया, तो आई थिंक कि उस पर जो है वो मज़ीद मैं टाइम भी ज़ाया करूँगा, लेकिन रिकवरी जो एक्सपेक्टेड इनिशियली एक्सपेक्ट अनसर्टेनिटी तो है वो इट वॉज के शायद वी शेप्ड रिकवरी हो या यू शेप्ड हो, आई थिंक इट वुड बी लाइक डब्ल्यू शेप्ड रिकवरी होगी, या अगर सिचुएशन कंट्रोल ना हुई इट वुड बी एन एल शेप्ड रिकवरी जो इकोनॉमिक सिचुएशन जा रही है जिस तरह जो है लाइक जो है ना सिचुएशन इवॉल्व हो रही है। तो वी नीड टू हैव अ वेरी डायनामिक अप्रोच, उसमें बड़ी एक्टिवली जो है वो हमें देखना पड़ेगा, बहुत ही चीज़ें ड्रास्टिकली चेंज हो रही होंगी और लीडरशिप रोल विल बी इम्पॉर्टेंट, लाइक लीडरशिप चाहे वो गवर्नमेंट लीडरशिप है चाहे वो ऑर्गेनाइजेशनल लीडरशिप है, उसको बहुत ही प्रोएक्टिव अप्रोच से चलना पड़ेगा क्योंकि अपकमिंग चैलेंजेस वुड बी व्हाट आई फील इज नंबर वन इज के जॉब रिटेंशन किस तरह रहे आपके एम्प्लॉयज की, नंबर टू वुड बी द लिक्विडिटी क्रंच, उसको आप कैसे मैनेज करेंगे। लिक्विडिटी विल बी द की इन द कमिंग सिक्स मंथ्स, एनी कंपनी विच इज कैश रिच मैनेज करिए फाइनेंसेस डेफिनेटली वो है सस्टेन कर जाएगी। तो लाइक इसके लिए बड़ी मतलब इवॉल्विंग सिचुएशन है, व्हाट आई वुड से डेली सिचुएशन जो है वो चेंज हो रही है। अब इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि हम अपने स्वॉट एनालिसिस करें, अगर मैं इंडिविजुअल कंपनीज की बात करूँ उनके एंड पे भी और पाकिस्तान के एंड पे भी, कि हमारी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, हमारी वीकनेसेस क्या हैं, हमारे अपॉर्चुनिटीज कहाँ कहाँ पर है, कहाँ कहाँ पर जो है वो हमारे लिए थ्रेट होगी। तो सबसे पहले व्हाट आई थिंक इज के अगर आपके घर में भी कोई क्राइसिस आए तो सबसे पहले आपने ये मेक श्योर करना है कि आपके घर की चीज़ें अलाइंट रहें। तो जिस तरह पहले मुशर्रफ साहब ने भी कहा, डॉक्टर पी साहब ने जिक्र किया कि सबसे पहले वी हैव अ वेरी गुड लोकल मार्केट, आई मीन वी आर एन इकोनॉमी ऑफ 220 मिलियन पीपल। तो सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि हम नेसेसिटीज फॉर आर ओन इकोनॉमी सबसे पहले सिक्योर कर लें। नेसेसिटी में आपका फूड आ जाएगा, आपका मेडिसिन आ जाएगा, आपका फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री आ जाएगी कि एक्चुअली पाकिस्तानियों की नीड्स क्या हैं और उसके अंदर हम किस तरह अपनी इंडस्ट्री को डेवलप करें, क्योंकि अभी तो देखें ना सप्लाई साइड भी ब्लॉक है, डिमांड साइड भी ब्लॉकेड है, मतलब सप्लाई साइड जो है वो प्रोडक्शन नहीं कर पा रही लॉकडाउन की वजह से और डिमांड साइड काफ़ी हद तक चेंज हो गई है अगेन ड्यू टू लॉकडाउन के उनको क्या एग्जैक्टली चीज़ें चाहिए। तो नेसेसिटीज़ की ही आई थिंक इकोनॉमी इस वक्त जो है वो चाहिए भी होगी और चलेगी भी। और उसके अंदर अगर हम अपनी स्ट्रेंथ देखें तो आई गेस स्ट्रेंथ्स के अंदर वी आर लकी टू बी एन एग्रेरियन सोसाइटी। अब इम्पॉर्टेंट ये है कि हम उस एग्रीकल्चर को या बायोलॉजिकल एसेट्स को जिसमें लाइक मीट भी आ जाएगा आपके लाइक एनिमल्स आ जाएंगे उसको हम किस तरह कैश कर सकते हैं, दैट इज़ आर स्ट्रेंथ जिसमें हमें कम मेहनत करके ज़्यादा आउटपुट कर सकेंगे। तो सबसे पहले हम उसकी लोकल रिक्वायरमेंट्स को पूरा करें, उस पर इन्वेस्ट करें, एक बड़ी कंक्रीट पॉलिसी आनी चाहिए ऑन एग्रीकल्चर, ऑन यू सी जो आपकी डेयरी है, डेयरी के साथ साथ आपकी जो बाकी बायोलॉजिकल एसेट्स हैं उनको आपने कैसे डेवलप करना है। वंस यू कंप्लीट यू कवर द रिक्वायरमेंट ऑफ पाकिस्तान देन यू मस्ट मूव ऑन कि हमने इसको कैसे प्रिजर्व करना है, इसकी क्या सर्टिफिकेशन चाहिए और किस तरह हम इसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं, बिकॉज इंटरनेशनली जो है वहाँ पर भी नेसेसिटी चाहिए। आई बीइंग इन द ग्लव्स बिजनेस तो एक चीज़ तो बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसने टेक्सटाइल में जिक्र किया ख्वाजा मुशर्रफ साहब ने कि अब वो लग्जरी वाली गेम तो नहीं है, मतलब फैशन वुड नॉट बी अ प्रेफरेंस इवन वर्ल्ड वाइड ना, क्योंकि बाहर भी कोई इतनी अच्छी परचेजिंग पावर नहीं है लोगों की, मेजोरिटी की दे ऑलवेज आर लाइक लिविंग मतलब जो है ना हैंड टू माउथ रह रहे होते हैं। तो उसके लिए क्या है नेसेसिटीज चाहिए और नेसेसिटी में बेसिक चीज़ आपकी फूड है। तो इफ पाकिस्तान कैन एक्सेल इन दिस फूड सेक्टर आई थिंक इट्स अ बिग अपॉर्चुनिटी और उसके लिए बिजनेसेस जो हैं वो जंप इन कर सकते हैं कि वो किस तरह उनको प्रिजर्व करें, किस तरह सर्टिफाई कराएं, उनको एक्सपोर्ट करें और सबसे पहले अपनी लोकल डिमांड जो है उसको कम मीट करें ताकि किसी किस्म की यहाँ शॉर्टेज हुई तो डेफिनेटली वो उसके जो सोशल इम्पैक्ट्स हैं वो ज़्यादा डेवेस्टेटिंग होंगे, जिसको हम आए भी कर रहे हैं कि अगर इकॉनमी नहीं चलती या लॉकडाउन ओवर नहीं होता प्रॉपर तरीके से तो फिर यहाँ पर जो है वो काफ़ी सोशल इशूज़ जो है वो क्रिएट हो सकते हैं।
तो आई थिंक सबसे पहले हमें अपना स्वॉट एनालिसिस करना है, हमें देखना है हमारी स्ट्रेंथ्स कहाँ कहाँ पर हैं, उनको हम एक्सप्लॉयट करें. उसके बाद प्राइवेट सेक्टर लीडर्स विल हैव टू प्ले अ रोल कि वो कितनी प्रोएक्टिवली जो है सिचुएशन को अंडरस्टैंड कर रहे हैं. कस्टमर बेस्ड जो है मतलब रादर देन होता है ना कि आप प्रोजेक्शंस पे चलें, आप प्रोजेक्शंस पे चलने का टाइम नहीं है. आई गेस वी हैव टू मूव ऑन डेली बेसिस और उसके अंदर हमें कस्टमर के जो कॉन्फिडेंस सिग्नल्स हैं डेफिनेटली उनको देखने की जरूरत है कि वो किस तरफ चल रहे हैं. प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर, रेगुलेटर्स, इवन कंपेटिटर्स, वी हैव टू सिट टुगेदर, वी हैव टू सिट टुगेदर एंड विल शुड कम अप विद अ प्रॉपर स्ट्रेटजी जो कि इन सारे सेक्टर्स को भी कवर कर रही होगी. अगर हम इस तरह की कोऑर्डिनेशन नहीं कर पाएंगे तो डेफिनेटली इंडिविजुअली जो है वो मुश्किल हो जाएगा कि हम जो है वो उसमें चीज़ों को कवर अप कर सकें. तो ये शॉर्ट एनालिसिस के साथ साथ डेफिनेटली जो है इसमें जो मुझे लगता है हमारे लिए एक और एडिड अपॉर्चुनिटी है वो है हमारी यूथ, क्योंकि अपेरेंटली जॉब्स की अगर हम बात करें जो आगे सिचुएशन नज़र आ रही है उसमें ऑनलाइन जॉब जिस तरह मैं प्रेजेंटेशन में भी देखा था, डॉक्टर फीस साहब भी उसमें जिक्र करते हैं, वी आर मूविंग टुवर्ड डिजिटलाइजेशन. तो डिजिटलाइजेशन की तरफ अगर हम जा रहे हैं तो वी हैव अ स्ट्रेंथ ऑफ यूथ और दे आर वेरी यूज टू इट, नो मैटर दे आर यू सी वो उस तरह IT लर्नड हैं या नहीं है, बट स्टिल अगर हम जनरल देखते हैं परसेप्शन इन द सोसाइटी, दे कैन यूज मोबाइल, दे कैन यूज फेसबुक, दे कैन यूज लाइक एनी सॉफ्टवेयर, चाहे वो उनको इंग्लिश भी प्रॉपरली आती हो या ना. तो बट एक पॉजिटिव है जिसमें हमें अपनी उस वर्क फोर्स को मूव करना पड़ेगा डिजिटलाइजेशन की वजह से, बिकॉज उसके बगैर अब फ्यूचर नजर नहीं आ रहा, हम कन्वेंशनल तरीके से नहीं चल सकते. तो आज वो सेशन का जब मैं सोच रहा था क्या डिस्कस करेंगे तो डार्विन थ्योरी मेरे जहन में आ रही थी जिसमें सर्वाइवल के ऊपर उसने कहा कि दोज हु विल सर्वाइव, आई मीन स्ट्रॉन्गेस्ट, इट्स नॉट द स्ट्रॉन्गेस्ट स्पीशीज हु सर्वाइव, इट्स नॉट द इंटेलिजेंट स्पीशीज हु सर्वाइव, इट्स ओनली दोज पीपल हु सर्वाइव हु कैन अडैप्ट टू चेंज. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम कितनी जल्दी उस चेंज को अडैप्ट करें, उसमें देखें कि कहाँ पर रिस्क है, उसको आइडेंटिफाई करें, उसको कवर करें ताकि हम किसी भी तरह किसी प्रॉब्लम में ना आए. बट एट द सेम टाइम नेशनल लेवल के ऊपर एक अच्छी पॉलिसी मेकिंग जिसके अंदर हम अपने सारे स्टेक होल्डर्स को, स्पेशली यूथ को एंगेज कर सकें, अपने एल्डर्स को एंगेज कर सकें. आई स्टिल रिमेंबर हमारे काफ़ी सीनियर यहाँ बिजनेस मैन है डॉक्टर पुरमनवर ख्वाजा साहब, आज से 10 years पहले ही यूज टू ही वॉज चैम्बर प्रेजिडेंट दैट टाइम. तो इन वन मीटिंग ही सेड कि जी जो पाकिस्तान का वेदर कंडीशंस हैं, वी शुड इवन प्लांट वेजिटेबल्स ऑन आर रूफ टॉप्स. और उस वक्त मुझे बड़ी अजीब बात लगी, मैं कहा नहीं यार ये मतलब बड़ी कोई जरा एक्स्ट्राऑर्डिनरी किस्म की सिचुएशन है. बट नाउ आई फील कि जो सिचुएशन है वी मस्ट एंगेज आर एल्डर्स जिनको जो भी इस वक्त COVID-19 में बड़े रिस्की स्टेज में है, क्योंकि जी दिस इज योर अचीवमेंट कि अगर आप कहीं पर आपके एरिया जो भी आपको खाली मिल रहा है यू वर्क ऑन इट and get all the vegetables and fruits being cultivated ताकि आप अपनी नीड वहाँ से पूरी कर रहे हो. क्योंकि इस वक्त हमें साइकोलॉजिकल इशूज़ भी देखने हैं लॉकडाउन में, ऑफकोर्स हम सारे लॉकडाउन गुजारे हैं हमने ये पिछले दिनों में, तो देयर सेंस ऑफ अचीवमेंट इज नॉट देयर. वो लॉकडाउन है, उनको हमें इंगेज करना है ताकि हम किसी तरह के साइकोलॉजिकल इशूज़ में ना जाएँ. सिमिलरली इट्स फॉर आर किड्स, क्योंकि जो इस वक्त वो जैसे कहते हैं ऑनलाइन स्टडीज़ में तो जा रहे हैं लेकिन इट्स अ बिग चैलेंज फॉर देम, इट्स something like very new things for them. तो उनको engage रखना बहुत ज़रूरी है. तो वहाँ पर हमें देखना है कि वो threats जो हैं वो हमें जो है वो down ना करते हैं. जहाँ तक मैं economy की बात करूँ, to be true, I think this COVID-19 was blessing in disguise for Pakistan till at the moment, क्योंकि हमारी काफ़ी ज़्यादा deliverables थे with IMF जो कि हमें पूरे करने थे और इस COVID-19 की light में हम काफ़ी हद तक पूरा करके एक नई campaign started. In which we are requesting the government कि जी जो export वो 5 sectors हैं zero rated उनको please वापस reinstate किया जाए because cash flow is the key. और I'm very much hopeful कि we all will succeed in that. और वो otherwise possible नहीं था because it took last whole year जब हम negotiate कर रहे थे Ministry of Commerce से या बाकी से, वो कहते थे जी IMF is not allowing कि हम उसको zero rated पर लेकर जाएंगे. तो अगर वो 5 sectors वापस आ जाते हैं, textiles था, leather था और बाकी सारे sectors, तो it will be like a big opportunity for our industry to boom. तो I think मतलब it is a very you see odd situation or but at the same time crises are there, challenges are there.
But on a positive note, I see many opportunities in this situation as well. कि अगर हम सारी प्रिकॉशंस को पूरा करते हुए चीज़ों को अडेप्ट करें, अपने एचआर को बेहतर तरीके से जो है वो यूटिलाइज़ करें, उनको अब डिजिटलाइजेशन की तरफ लेकर जाएं, उनको गाइड करें, उनके लिए अवेयरनेस प्रोग्राम्स हों, जॉब्स क्रिएट होंगी और नेसेसिटीज़ को जो है वो हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करें और उनकी एक्सपोर्ट पर जो है वो फोकस करें। बाकी डेफिनेटली जिस तरह पहले भी जिक्र हुआ कि एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के लिए इंसेंटिव्स तो चाहिए, प्लस ये कि हमें गाइड करना है अपनी यूथ को किस तरह वो अच्छे न्यू बिजनेस मॉडल्स लेकर आ सकते हैं, न्यू बिजनेस आइडियाज़ कैसे फ्लोट कर सकते हैं, बिकॉज डेफिनेटली दे हैव दे आर केपेबल, दे हैव गुड ब्रेन्स, दे हैव एक्सेस टू इंफॉर्मेशन और आई थिंक दे कैन प्ले अ वेरी गुड रोल इन द न्यू सिचुएशन दैट्स बीइंग अराइजिंग ओवरऑल इन पाकिस्तान। तो ये कुछ आइडियाज़ थे जो कि ऑफकोर्स आई वॉन्टेड टू शेयर विद यू कि इस क्राइसिस के अंदर से हम अपॉर्चुनिटी निकाल सकते हैं। वी वर्क ऑन आर बेसिक्स नेसेसिटीज, अपनी पूरी रखें नंबर वन, विद एन इकॉनमी ऑफ 220 मिलियन पीपल, ऑल आर बिजनेसमैन हैव एन अपॉर्चुनिटी कि हम सर्कुलेशन ऑफ मनी को रुकने ना दें किसी भी तरह। सेकेंडली मेरी कल इत्तफाक से उस्मान डार साहब से बात हुई थी जो एहसास प्रोग्राम को देख रहे हैं और उनको एक ही रिक्वेस्ट की, मैं कह जी देखें फर्स्ट फेज के अंदर येस यू आर लाइक गिविंग पीपल एड, बट प्लीज़ आहिस्ता आहिस्ता इस एड को, अच्छा आपने पैकेज आया 1.2 ट्रिलियन के राउंड, तो उसमें साथ साथ अब आपको ट्रेड पर लेके जाना है, आपको आइडेंटिफाई करवाने हैं कि जिन घरों में आप दे रहे हैं किस तरह उसमें से एक बंदे को आप पुल आउट करें हु हैज़ सम कैपेबिलिटी, उसको किस तरह आपने रोजगार पर लेकर जाना है, बिकॉज ग्रेजुअली अगर हमने इनको एड की आदत डाल दी तो फिर शायद 2-3 माह उसके बाद गवर्नमेंट क्या करेगी और वो लोग क्या करेंगे। तो वो एक नेशनल कंसेंसस चाहिए लीडरशिप की तरफ से, एक प्रॉपर पॉजिटिव और जैसे कहते हैं ना मोटिवेशन किस्म की चाहिए पूरी लाइक नेशन के लिए कि वो उसको लेकर चलें। तो आई थिंक लाइक इफ वी कैन इफ वी आर एबल टू डू दैट तो ये इकॉनमी हमारी बूस्ट की तरफ चली जाएगी और येस इफ़ यू डोंट टेक दीज एक्शंस, हम इसे इंडस्ट्रियल एमरजेंसी ना लगा सके, हमें इकोनॉमिक एमरजेंसी ना लगा सके, तो देन वी आर इन रियल रियल हॉट वाटर जिसको संभालना शायद बहुत मुश्किल हो जाएगा और हम किसी सीरियस सिचुएशन की तरफ चले जाएंगे, चाहे वो सोशल हो, इकोनॉमिक हो या कोई और हो। थैंक यू सो मच फॉर हियरिंग। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया सर, इट वॉज वेरी थॉट प्रोवोकिंग डिस्कशन ऑन आवर टेक्सटाइल सेक्टर एंड वेरी गुड वैल्यूएबल सजेशंस फॉर आवर यंग जनरेशन एंड फॉर for the listeners who are in this webinar. Now I would like our guest of honor, Sir Sayyed Shujaat Ali Saab, to share your thoughts on this topic that we are here for. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thank you very much all. My name is Sayyed Shujaat Ali. I'm from Karachi, Pakistan. Presently convener FPCCI, Federation Pakistan Chamber of Commerce and Industry for leather industry. And I am fresh ex-chairman for Pakistan Leather Garment and Manufacturer and Exporter Association. Thank you very much. And it was an excellent presentation from Dr. Hafeez. I'm really grateful. I think everybody is saying the correct measures. And I just want to add some of my thoughts and some of my experience. So directly comes to the bullet point. Growth of existing business, starting from growth of existing business. You know, everybody knows that it presently whole world is getting in the worst conditions. So what I plan to explore few things. One is the negative and one is the positive. Let's come to the very quickly negative points. Negative points because of this COVID-19 is poverty and on a high level, job opportunities getting down, export is in worst condition, and domestic businessman is getting down, investment is very low, marginal, professional activity is nowhere, revenue collection is very low, the competition is getting high as far as the international level or the domestic level, industrial activity is in very low shape. So now these are the negative points. In negative points, the most important thing is export, because I am one of the representing of the exporting industry, leather garment. So we are first in a very, very short time, I'm discussing in the export position. The export position is in March 39% down,
in April 59, and we are expecting in May is 69%. So this is a very alarming system. Now comes the first point, what we are doing. Are we are going for the micro level economics based system or the macro level economics based system? So in my opinion, for the SMEs, is a micro level economic system is the better option for this country. So now comes to the positive points. वो क्या चीजें हैं जो हम करें और जो आपका भी सवाल है कि उससे हमारी इकोनॉमी में बेहतरी हो सकती है फॉर द टाइम बीइंग. सो न्यू बिजनेस, यू नो नोबडी नोज दैट द पीपीई सूट्स और द मेडिकल इक्विपमेंट्स एज इन पाकिस्तान द मैन्युफैक्चरिंग इन पाकिस्तान इज नॉट वेरी गुड. व्हाट वी हैव डन, वी आर वन ऑफ द लीडिंग लेदर गारमेंट एक्सपोर्टर. बट जब ये COVID-19 आया तो एवरीबडी ऑल द बायर्स ऑन द बैक स्टेज और सब ने ये कहा कि फॉर द टाइम बीइंग आप अपनी प्रोडक्शन को रोक दें, तो हमको रोकना पड़ा. तो व्हाट वी हैव डन, बिकॉज आई एम एन एंटरप्रेन्योर, वी स्टार्टेड इन अ वेरी लो लेवल ऑफ बिजनेस 30 इयर्स बैक. तो हमने इमीडिएटली एक काम किया और हमने कोशिश की कि जो इक्विपमेंट हम यहां बना सकते हैं पाकिस्तान में वेरी इजिली with the concern of the garment industry, humne wo start kar diya. In the first week of March, we started PPE suits, protective gears. Or right now, almost we are touching 100,000 suits in just 45 to 50 days. So this is the best opportunity right now for the SMEs ke wo in cheezon ke upar kaam karein. So going forward, what we have done, humne PPE suits ke saath sanitizer develop kiya. सैनिटाइजर डेवलप किया, इसी तरह हमने सैनिटाइजिंग वाइप्स डेवलप किए, हमने मास्क बनाना शुरू किए. जो हमारे पास जो फैब्रिकेशन आती थी उसका जो वेस्टेज बनता था, उस वेस्टेज को हमने डेवलप किया मास्क की शक्ल में. और वो हमारा ये जो हमने इस वक्त जो अपनी एक कंट्री रिस्पॉन्सिबिलिटी, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते हुए ये काम किया, हमने इसको स्टार्ट किया विद नो प्रॉफिट नो लॉस बेसिस के ऊपर. और प्रेजेंटली वी आर वन ऑफ द मेन मैन्युफैक्चरर्स ऑफ पीपी सूट्स. वी आर प्रोड्यूसिंग एवरी डे 3,000 to 4,000 पीपी सूट्स, जो हम अभी अपनी डोमेस्टिक लेवल को नहीं पूरा कर पा रहे. तो जो फर्स्ट आपका क्वेश्चन था ग्रोथ ऑफ एग्जिस्टिंग बिजनेस, तो माई आंसर इज so let's start this PPE suits. Everybody, you know, in Pakistan there is 200,000 hospitals in Pakistan and everybody need this kind of PPE suits. So agar koi bhi ye shuru karta hai aur kisi tarah bhi shuru karta hai aur kisi bhi shape mein shuru karta hai, to I think uske business ke andar ye first growth jo ho sakti hai. Ab jo second iske andar humne jo hame laga ke wo jo behtareen cheez hai जो आप उसको कह सकते हैं माइक्रो लेवल के ऊपर बड़ी इफेक्टिव हो सकती है, वो है वेरी लेस मार्जिन मार्कअप लोन्स फ्रॉम बैंक्स. स्टेट बैंक डायरेक्टिव्स टू ऑल कमर्शियलाइज्ड बैंक्स के आप, जैसे कि डॉक्टर हफीज ने भी बताया और मेरे दूसरे स्पीकर्स ने भी बताया कि वेरी लो मार्जिन पे आ गया. बट इफ यू आर कंपेयरिंग द डोमेस्टिक मार्केट और द इंटरनेशनल मार्केट, सो आई एम नॉट एग्री विद वन ऑफ द गेस्ट स्पीकर दैट वी कैन नॉट कम्पीट विद चाइना. यस वी कैन कम्पीट विद चाइना बिकॉज आई एम एक्सपोर्टिंग वाइप्स and in a very low price with competition of China. So this is the best chance to avail the loans on the 3% or 5%. 3% pehle exporters ko hota tha jo hum enjoy karte the, but ab government ne jo bahut acha directive liya hai wo ye liya hai domestic manufacturer ko, SME ko ya supplier ko bhi 5% ke upar wo loan mil sakta hai. So the banking system is very much active in this. So this is the positive sign. The third positive sign is because of the oil prices which is going down, the Pakistani import bills is getting down, so the cost of production is getting down. So jiski wajah se hum international market ke andar bahut competitive ho sakte hain. The fourth one, the falling of imports. जो इंपोर्ट्स गिरी है जिसकी वजह से हमारी बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर काफी बड़ा फर्क आ सकता है. बैलेंस ऑफ पेमेंट की वजह से अगर, जैसे मैंने आपको कहा कि एक्सपोर्ट इज गेटिंग डाउन बट द इंपोर्ट इज डिजास्टर गेटिंग डाउन, तो जिसकी वजह से आपका जो बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो रेशियो है वो कम होने की पोजिशन के अंदर आ सकता है. ऑनलाइन बिजनेस, एवरीबडी इज सेइंग ऑनलाइन बिजनेस, बिल्कुल आई एम एग्री विद दैम कि ऑनलाइन बिजनेस बहुत अच्छा हो गया है.
अगर आप बात करें फूड की, अगर आप बात करें टेक्सटाइल की, अगर आप बात करें किसी भी इक्विपमेंट की, ऑनलाइन बिजनेस गेटिंग बेटर. बट द वन पॉइंट विच आई एम एग्री विद विद द इंटरनेशनल इकोनॉमिस्ट इज एयरलाइन बिजनेस. प्रेजेंटली एवरीबॉडी नोज द PIA इज नॉट इन द गुड शेप. वो मुसलसल कई सालों से लॉस कर रहे हैं और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हम इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस नहीं खोलते हैं. हम डोमेस्टिक डेस्टिनेशंस पे रिलाय करते हैं या गल्फ डेस्टिनेशन पे रिलाय करते हैं. बट व्हाट आई एम लुकिंग इन द फ्यूचर इज फॉर द विद द नेक्स्ट 3 मंथ हम अगर अपनी नेशनल कैरियर को इम्प्रूव करें तो दिस इज द बेस्ट टाइम कि हम नए इंटरनेशनल डेस्टिनेशंस को ओपन कर सकते हैं. और ये जो पैसा एक बहुत बड़ी तादाद में इंटरनेशनल एयरलाइन यहां से फॉरेन एक्सचेंज की सूरत में ले जाते थे, वो पैसा हम अपनी डोमेस्टिक एयरलाइन को, जिसकी वजह से जैसे मैंने आपको कहा कि बैलेंस ऑफ पेमेंट पे बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा कि जो चीज आपके मुल्क में, इस मुल्क की जो नाकामी है वो है कि हम यहां इंडस्ट्री नहीं लगा सके. वी डिपेंड ऑन इंपोर्ट. वी डिपेंड कि हमको कोई भी चीज मंगानी है तो हम बाहर से मंगा लें और वो इंडस्ट्री पाकिस्तान में नहीं लगी, जिसकी वजह से हम आज डिपेंडेबल है. इंपोर्ट $60 बिलियन, एक्सपोर्ट जस्ट $23 बिलियन. तो दिस इज द पॉइंट कि हम आज ये कोशिश कर सकते हैं कि मैक्सिमम इंडस्ट्रीज, चाहे वो छोटे लेवल पे हो, SME लेवल पे हो, चाहे वो डोमेस्टिक लेवल पे हो या चाहे वो हायर लेवल के ऊपर हो, तो हमको उसको इंप्रूव करना चाहिए और इन तमाम चीजों से फायदा उठाना चाहिए. इंटरनेशनल एयरलाइन से हमें बहुत फायदा हो सकता है. हमारे पूरी दुनिया के अंदर पाकिस्तान के मोस्ट प्रॉब्ली 80 लाख लोग जो है पाकिस्तान के बाहर रहते हैं, ये उनके अलावा जिन्होंने इंटरनेशनल अपनी दूसरे मुल्कों की नेशनलिटी ली हुई है, जो वाकई पाकिस्तान छुट्टियों पर आना चाहते हैं. तो इसके ऊपर अगर हम एक मैसिव कंपेन चलाएं और इसके अगर हम टूरिज्म पे आज एक मैसिव कंप्लेन चलाएं तो बहुत बहुत बेहतर होगा. सो अपॉर्चुनिटीज ऑफ न्यू बिजनेस वेंचर्स एंड ग्रोथ ऑफ एग्जिस्टिंग बिजनेस मैंने आपको ब्रीफ कर दिया. आखिरी में जो थर्ड वन है, पंजाब डेस्टिनेशन ऑफ चॉइस फॉर द इन्वेस्टमेंट. यस, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. आई विल टेक ओनली 5 मिनट ऑन इट. ये देखिए, आई एम सिटिंग इन कराची. यू नो Karachi is a hub of industry, a hub of economy. So, यहाँ पे जब ये COVID-19 आया तो यहाँ पे इन इश्यूज को, जो लॉकडाउन के इश्यूज थे या जो इकोनॉमी के इश्यूज थे या जो इंडस्ट्री के इश्यूज थे, इसको पोलिटिसाइज कर दिया गया और जो पाकिस्तान की 2 इम्पोर्ट एंड एक्सपोर्ट बंदरगाहें थी, पोर्ट्स थी, उनको बंद कर दिया गया. और जब ये 2 पोर्ट्स बंद होती हैं तो पूरा पाकिस्तान इकोनॉमिकल वाइज बंद हो जाता है, जिसकी वजह से पाकिस्तान को, मैं समझता हूं, बहुत नुकसान हुआ. एक्सपोर्ट की जो शिपमेंट रिस्ट्रिक्ट कर दी गई थी, जो ऑलरेडी बनी हुई थी, कस्टमर ने शायद इस वजह से नहीं लिया कि वो ऑन टाइम पहुंच नहीं सकेंगी उनके पास. तो ये कराची में बैठकर इस चीज को ब्रीफ करना मेरे लिए इट्स अ वेरी वेरी डिफिकल्ट टास्क. बट अगर ये हो सकता है कि कराची के अंदर, पंजाब में इतनी चीजें ना हो. कराची में द मेन इश्यू इज अ सिक्योरिटी प्रॉब्लम. यहाँ पे क्योंकि बहुत सारे तबके के लोग रहते हैं और यहाँ बहुत ज्यादा इशू, पॉलिटिकल इशू है, जिसकी वजह से हम फंस जाते हैं. बट इन पंजाब देयर इज अ लॉट ऑफ अपॉर्चुनिटीज टू स्टार्ट न्यू बिजनेस. और हम इसके अंदर ये समझ सकते हैं कि क्योंकि फॉर द लास्ट 10 ईयर व्हाट आई वाज लुकिंग एट कि सिंध से काफी इन्वेस्टमेंट पंजाब गई है. मैं अगर पंजाब के अंदर जाके जब देखता हूं, स्टार्टिंग फ्रॉम सियालकोट टू टिल मुल्तान, बहुत सारी नई इंडस्ट्री लगी है, बहुत जबरदस्त मैसिव प्रोजेक्ट्स लगे हैं. सो यस, देयर इज अ अपॉर्चुनिटी टू इन्वेस्ट इन पंजाब. सो ये दीस आर द 3 पॉइंट्स व्हिच आई वुड लाइक टू मेंशन. एंड इन द लास्ट मैं आप लोगों से कहूंगा, आई एम वेरी मच होपफुल. आई एम an economist फॉर द लास्ट 30 years. आई एम इन बिजनेस एंड व्हाट आई एम लुकिंग इज दैट इज दिस अ जे सर्कल इकोनॉमी. इज अ जे सर्कल इकोनॉमी. वी आर ऑन द डाउनवर्ड स्टेज. Now it become upward in a few months. So we all are very hopeful. Or there are new opportunities in Pakistan, starting from textile. Textile के अंदर जरूरी नहीं है कि winter के अंदर आप jacket ही पहनेंगे. Now in textiles comes for the mask. आप mask बनाएं. Mask के अंदर दुनिया की 5-5.5 अरब की आबादी में को अगर आज mask की जरूरत है,
तो पाकिस्तान कैन गो इन दिस प्रोडक्ट सेम पीपीई सेम सैनिटाइजर These kind of things you people involve in Punjab. And what I'm looking in Punjab in the future is a very, very good opportunity. And once again, I'm thank you to ICRU who inviting me from Karachi. And thank you very much. Assalamu alaikum. Thank you very much, sir. It was a very knowledgeable session. I'm very delighted to listen to the three guest speakers and Dr. Hafizur Rahman. Before moving to Dr. Hafizur Rahman, I would like everyone to I will open a poll regarding the feedback from the listeners, and then I will move to Dr. Hafizur Rahman so that he can summarize the session, and then we will open up questions, and then so it's, if there are any from the audience. So. I have launched a poll, and all of you can see the poll on your screen. So kindly fill it up, and I will take 2 minutes so that majority of you can fill it up, and then I will move the mic to Dr. Hafizur Rahman. Uh, 70% have voted, so I will wait for another half minute so that majority can poll. So kindly see your screen if you can find the poll button. So I'm going to share the results on the screen. I think you can see it on your screen. So there were 80% people voted, and 54 suggested that it was completely informative. Thank you very much for your valuable suggestions. I'm going to head over to Dr. Hafizur Rahman to kindly give your concluding remarks. Then we will open the session for questioning and answering. Okay, thank you very much. I appreciate the speakers and audience for sparing their precious time for us. I know that in Ramadan it is very hard to sit, you know, a couple of hours, and particularly at the end of the day, it's not very easy, but I really appreciate it. It has given me, you know, encouragement that Pakistani people are always ready to cooperate
and ready to play their role in any problem which our country will face, is facing now, or it may face in future. We are always, you know, ready to go for that. I'm really very much thankful to the administration, particularly the president of UMP, who encouraged me a lot, asking me to play economic department role in this pandemic situation. And he encouraged me, and Dr. Naveed Yazdani, he is our DNSP. He has also, encouraged us a lot. He provided all the facilities which we can do and help us, to do all the things. And next thing is, which is very important, that I will ask all of the audience that if they have any question, concern, please ask, so that we are available, we can answer your question. And thank you very much from my side, and I will be available for listening to questions. Thank you very much, sir. So those who have any question, please raise hand, and I will one by one invite you to ask a question, and you can direct a question to any of the guests, or you can ask a general question. So please raise the hand. There will be a button on the right hand side bottom, and I will ask a question. So first person, I would like Dr. Rukhsana Kaleem to please ask a question. Assalamu alaikum, everyone. Yeah, this was very informative session, but at the same time, the last speaker, Dr. Mr. Shuja, he gave very rosy picture of the industries of Pakistan, and he said he's very positive. But on the basis of the facts and figures, even the World Bank and the big economies, they are suffering a lot from this coronavirus and COVID-19. So then how we can expect actually very positive and optimistic in near future, because there is so much prediction and forecast that employment definitely that will fall. If 50% people, they are laid off from the jobs, and even in United States, the many people, they have been laid off still. And then how can we hope in future? Because if there is fall in employment, if there is less investment in industrial sector, so then definitely there is a chain link with all these macroeconomic factors. Because of the lower employment, lower investment income, that will fall, exports will be definitely reduced. So how can we be very optimistic for the revival of the economy, particularly with reference to Pakistan? Any person can actually answer. Thank you. Thank you very much, Ms. Rukhsana. First of all, I related why I am very much optimistic, because the world economy, the world export is depend, most of the world export is depend on China. And this coronavirus, COVID-19, started from China. Now, the world affected, especially the relationship between America and China, is in the worst condition. अगर आप रोजाना अखबार पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि अमेरिका जो है चाइना की ये जो इनकी वो चाइना को एक इकोनॉमिकल माफिया कहता है, और वो नहीं चाहता कि चाइना से उनका प्रोडक्ट आए. अमेरिकन जो हाउस होल्ड आइटम्स हैं डिपेंड ऑलमोस्ट 60% ऑन चाइनीज प्रोडक्ट्स. सो व्हाई आई एम टेलिंग यू दिस कि हमारे पास वी आर हैविंग 223 मिलियन पीपल. So that means कि मैन पावर हमारे पास मौजूद है. हमको क्या प्रॉब्लम इस वक्त है? प्रॉब्लम यह है कि हम एक ऐसे सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है हमको, जिसमें इंडस्ट्री ग्रो नहीं कर पा रही, इंडस्ट्री आगे नहीं बढ़ रही. मैंने ये कहा कि आई एम लुकिंग आफ्टर थ्री टू फोर मंथ जो कस्टमर्स है, जो इंटरनेशनल कस्टमर्स है, वो नहीं जाएंगे चाइना की तरफ. वो कोशिश करेंगे कि चाइना, एंड चाइना इज वेरी फार फ्रॉम अमेरिका.
जब पाकिस्तान जो है ऐसे कोई प्रोडक्ट जाता है वो बाई सी अमेरिका 30 डेज में पहुंच जाता है, चाइना से 2 महीने में पहुंचता है 60 डेज, फिर वो जाके वहां खड़ा होता है शिप और उसको ऑफलोड करने में भी टाइम लगता है। सो मेरा जो मानना है, जो मैं ये कहना चाहता हूं आप लोगों को कि मैं आई एम वेरी मच होपफुल बिकॉज हमने भी दुनिया की इकोनॉमी का कोई बहुत बड़ा हिस्सा लिया ही नहीं। हमारी जो इकोनॉमी, हमारी जो एक्सपोर्ट है वो 23 बिलियन डॉलर्स पे है, विच मे बी इंक्रीज इन 10 बिलियन डॉलर इन फॉर द नेक्स्ट 1 or 2 years बिकॉज ऑफ दिस सिचुएशन। हाँ, आपकी ये बात दुरुस्त है कि इंडस्ट्री ग्रो नहीं कर रही, एसएमईज को कोई अपॉर्चुनिटीज नहीं है, लेकिन अगर अब आप देखें जिस तरह से प्रेजेंट गवर्नमेंट, आई एम नॉट अ पॉलिटिशियन बट आई एम अ इकोनॉमिस्ट, मैं ये देख रहा हूं कि जो पॉलिसी आ रही है वो बहुत बहुत पॉजिटिव साइड पे है कि जो डोमेस्टिक लेवल के ऊपर जो लोग बिजनेस कर रहे हैं उनको अपॉर्चुनिटी है कि वो उसकी बैंकों से पैसा ले सकते हैं। पूरी दुनिया जो है वो बैंकों के ऊपर चलती है, उन्हीं के साथ एक ग्रो करती है इकोनॉमी, तो हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है। फॉर एग्जांपल इन माय ऑफिस, इन माय कंपनी, इन माय फैक्ट्री देयर आर 700 people are working, 700 लोग काम कर रहे हैं। मेरे लिए सोचना था कि ये 700 लोगों की मैं तनख्वाहें किस तरह दूंगा, बट वेन आई स्टार्टेड दिस पीपीई सूट तो मेरे पास एक अपॉर्चुनिटी आई। तो इसी तरह से आप इंटरनेशनल लेवल पे चले जाइए, इंटरनेशनल लेवल पे डिमांड आएगी। हाँ, लग्जरी की नहीं आएगी, मैं एक लग्जरी प्रोडक्ट बनाता था लेदर जैकेट, उसकी डिमांड नहीं आएगी, जो बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ है उसकी डिमांड आएगी और उसके अंदर पाकिस्तान बहुत कुछ कर सकता है। मैं इसकी आपको प्रेजेंट मिसाल देता हूं, पाकिस्तान में हमेशा कॉटन सरप्लस होता है और इस साल भी कॉटन सरप्लस होगा, पाकिस्तान में मैंगो फ्रूट सरप्लस होता है इस साल भी होगा, पाकिस्तान के अंदर सी फूड की बड़ी जबरदस्त अपॉर्चुनिटी है वो इस साल, दीज आर द बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ, आप इनको कैश कर सकते हैं। ये मेरा मानना है कि आपको इसके लिए, जैसे कि एक स्पीकर ने कहा भी कि एक मैसिव किस्म की आपको एक कैंपेन चलाना पड़ेगी और उसके अंदर आप जाके करेंगे। ये नहीं होगा कि सिर्फ एक्सपोर्ट के बढ़ने से इकोनॉमी स्ट्रांग हो जाएगी, ये भी होगा कि डोमेस्टिक लेवल के ऊपर जब काम शुरू होगा यानी हमारी ज़राअत, हमारा एग्रीकल्चर ग्रो करेगा तो उस बेसिस के ऊपर भी आपको कामयाबी मिलेगी। ये नहीं होगा कि सिर्फ डोमेस्टिक लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे, आपको अपनी एयरलाइन को भी ग्रो करने का मौका मिल रहा है। तो ये मेरी जो चीजें थी मैं उसमें बहुत पॉजिटिव साइड पर इंडिकेशन देख रहा हूं। मैं ये नहीं देख रहा कि आने वाला वक्त पाकिस्तान के लिए, एटलीस्ट पाकिस्तान के लिए मुश्किल पैदा करेगा। दूसरे मुल्कों के लिए अगर हम यूरोप की मिसाल लें, क्योंकि उनकी इकोनॉमी बहुत स्ट्रांग थी इसीलिए आपको वहां से कोई आवाजें नहीं आ रही कि उनकी इकोनॉमी प्रॉब्लम कर रही है। दुनिया की तीसरी बड़ी इकोनॉमी है जर्मनी और आज जर्मनी के अंदर कोरोना वायरस 0 हो गया, मेरा बहुत बिजनेस है जर्मनी के अंदर। आप आ जाइए फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी टर्की के अंदर, टर्की के अंदर जो उन्होंने मेजर्स लिए हैं, नाउ दे आर गोइंग अपवर्ड इन पोजिशन। तो ये बात समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है कि अगर हम होप फॉर द बेस्ट नहीं करेंगे तो हम आगे नहीं बढ़ सकेंगे। अगर हम इससे डरते रहेंगे और अपने घरों में हम ये बैठकर अपने आइडियाज शेयर नहीं करेंगे या अपनी इंडस्ट्री को ग्रो करने के लिए एफर्ट नहीं करेंगे तो यस, फिर हम पीछे जाएंगे, लेकिन अगर हम कोशिश करेंगे तो आप देखिएगा फॉर द नेक्स्ट 2 to 3 months जॉब्स उस तरह से शायद नहीं क्रिएट हो सके बट स्टार्टिंग टू क्रिएशन। तो मेरा मानना यह है, क्योंकि ये बात पंजाब के लेवल के ऊपर हो रही है तो मैं पंजाब के लेवल पे ये कहूंगा कि पंजाब इज हैविंग सो मेनी अपॉर्चुनिटी एज फार एज एग्रीकल्चर इज कंसर्न, एज फार एज इंडस्ट्री इज कंसर्न। एक मैसिव डिजास्टर चेंज आया इंडस्ट्री के अंदर, बड़ी बड़ी इंडस्ट्री लगी है, आपके यहाँ हायर लगा है, आपके यहाँ केनवुड लगा है, आपके यहाँ कार इंडस्ट्री आई है। तो ये सारी चीजें बढ़ेंगी जब आप नीचे से बढ़ने की कोशिश करेंगे। थैंक यू। ओके जी, थैंक यू वेरी मच जा साहब। ओके, मेरा एक सवाल है। अस्सलाम वालेकुम सर। हां जी, बोल रहे हो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम सर। ये मैंने स्पीकर्स के जो डिस्कशन सुनी है, इन सारी डिस्कशन के अंदर जो है वो ऑनलाइन बिजनेस और डिजिटल मार्केट, डिजिटल बिजनेस इस हवाले से जो है वो प्रमोट करने के, अगर पाकिस्तान करेगा तो पाकिस्तान तरक्की करेगा। लेकिन मेरा सवाल सर ये है
कि पाकिस्तान में तो ऑलरेडी लिटरेसी रेट जो है वो इतना कम है, लोगों को अवेयरनेस नहीं है, लोग तो बैंकिंग में जाने से डरते हैं। तो जब ये सारे डिजिटल ऑनलाइन और ये सारा काम करना है तो इसके हवाले से अभी तक तो लोगों को कोई ट्रेनिंग और इस तरह से सेमिनार जो वो उनका कोई इनेकाद नहीं किया जा रहा। तो ये सारी चीज़ें तो बेस करती हैं लिटरेसी रेट पर और लिटरेसी के हवाले से। तो अगर पाकिस्तान में इस तरह से अवेयरनेस अगर नहीं हम गेन कर पाएंगे और इस तरह से अवेयरनेस नहीं दे पाएंगे तो फिर हम किस तरह से ये जो है वो हम अपने बिजनेस को बेहतर कर सकते हैं या ऑनलाइन और इस तरह से बाकी जो सजेशंस आ रही हैं उसको हम बेहतर कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच एडी ताहिर साहब, दैट्स रियली अ गुड क्वेश्चन, बट मेन थिंग इज दिस वन दैट वी कैन सी द सिचुएशन दैट लाइफस्टाइल हैज बीन चेंज्ड। You know, institution, educational institution, particularly, they are not, you know, for functioning on site. They are working online, and it depends on the things. For example, you know, because of this pandemic, I can say many people has learned how to use the computer. And one more thing is this one, you know, UMT was the first institution in Punjab and particularly in Pakistan even, that they ask us in just one day notice that we have to go for online classes, and we started online classes, and our session is running very smooth. We don't have any problem, neither from the student side nor from the, you know, teacher side. So this is what I'm saying is, if this situation is really a problem, but we can also explore it, because when we will ask the people, encourage the people to go for using the technology, hopefully thing will be better. No doubt that we have to spend a lot, but unfortunately education sector and health sector, they were neglected very badly in the past. But our present government, particularly Punjab, they are, you know, paying much attention to the health as well as to the education. It is, you know, our, you know, desire that our educational institutions should play their role in spreading education, increasing the literacy rate and whatever. But main thing is this one, we need, you know, from the positive gesture also from the government side. So then we will be in better position. But hopefully, as Mr. Shuja said, we have to be optimistic always. We have to be, you know, confident that we have a potential. We can see every kind of situation. We can face any kind of situation without any problem by cooperating with each other. So things will be better in future, hopefully. Thank you very much, sir. I would like to invite Dr. Naveed Tahir. He asked a question in a chat. Now he is available here. So, Dr. Naveed Tahir, sir, please ask a question. Excuse me. Are you listening me? Yes, yes. Hello? Yeah, sure, sure. Okay. Sir, my question is simple, that what about the labor force in the textile industry? What is the situation of non-registered labor? Because it is generally said that a lot of labor force in textile is non-registered and they are not being paid salaries. Thank you very much. Okay, if you look at the situation, this is a, you know, one time more, you know, revival of the economy. And as Mr. Shujat told us, that we can go for the competitiveness. And we have to, you know, ask the, you know, all the productive units that they should use the technology, they should follow the rule regulation. If they, you know, follow the SOPs by the government, then hopefully we can get the benefit from this COVID-19 pandemic situation, because most of the countries are affected very badly. But alhamdulillah, with the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, our country is not that much affected. And hopefully we will be in better position to survive as compared to other countries. I have given, you know, the idea that India
Indian economy is not very much affected. It is because of this reason, because they have a very sound system of registration. I have visited in India several times, and I found that they have made law rule regulation for that purpose. So there is a need to change the law rule regulation, try to implement them properly, so that we can get the benefit from this COVID-19 situation. Thank you very much. Thank you very much. I have a question, sir. Mr. Sibur Rahman, Sibur Rahman to ask a question. जी सर मेरा क्वेश्चन आपको आवाज आ रही है मेरी जी अच्छा मेरी जो क्वेश्चन है वो फ्रॉम डॉक्टर शुजात साहब है और असद साहब दोनों से एक तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि आज ये पहला मौका है कि एकेडमिया और हमारे जो इंडस्ट्री है वो एक साथ बैठ गए हैं और कोविड ने ही एक अपॉर्चुनिटी दी है कि दोनों एक साथ बैठ गए हैं तो मेरा शुजात साहब और असद दोनों से एक वो है क्वेश्चन है कि जी क्या हम एक आप हमें वो बता सकते हैं कोई एक स्टोरी कि जी ये एक सक्सेस स्टोरी है कि हमने ये जिस तरह आसिम जोफा ने पीई बनाए हैं या इस तरह के कोई और कि जो इनकरेजिंग सिचुएशन हो कि जिससे हमें और खुशी मिले कि जी हम पेंडेमिक में भी जो है वो बड़े रिजिलियंट कौम के तौर पर उभर के सामने आए हैं हमारे बहुत सारे जो है वो जो जिस तरह पीपीई से या मास्क बनाने के वो है कैपेसिटी बढ़ गई है या वेंटिलेटर बनाने के जो हमारी कैपेसिटी है वो बढ़ गई है कोई इस तरह की हमें प्रैक्टिकल वो एक बता सकते हैं एग्जांपल दे सकते हैं शुजात साहब पर्टिकुलर अगर दे सके तो क्योंकि वो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं थैंक यू वेरी मच मैं जो आपकी आवाज सुन सका हूं बहुत आहिस्ता आवाज थी अगर थोड़ा करीब आगे बोले मैं जो आपका समझा हूं सवाल शायद आप ये कहना चाह रहे हैं तो कोई एग्जांपल दे सकते हैं अच्छा सक्सेसफुल स्टोरी की शक्ल में कि जिससे हम और भी इनकरेज हो जाएं जी बिल्कुल मैं आपको एक दो मिनट में एक सक्सेसफुल स्टोरी में अपने सामने आपके सामने बैठा हूं आई स्टार्टेड माय बिजनेस असद से भी रिक्वेस्ट है कि वो भी बता दे मैं शुजात साहब रिस्पॉन्ड करते हैं मैं आपको बताता हूं ठीक ओके शुक्रिया थैंक यू असद साहब आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि मैं आपके सामने बैठा हूं आई स्टार्टेड माय बिजनेस एज ए शॉपकीपर ठेला लगाता था मैं जुमा बाजार के अंदर तो ठीक है वो टाइम डिफरेंट था आज टाइम डिफरेंट है ये नहीं कहा जा सकता कि आज के टाइम में भी आप अगर ठेला लगाना शुरू कर दें तो आप एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बन जाएंगे लेकिन अगर आप देखें ये मेरे हाथ में ये एक मास्क है ये मास्क अगर आप देखें तो कितना सिंपल है ये इस वक्त बिलियंस ऑफ बिलियन मास्क का इस वक्त ऑर्डर है फ्रॉम चाइना टू ऑल ओवर द वर्ल्ड और पाकिस्तान के अंदर इसके अंदर बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं इट्स नॉट अ रॉकेट साइंस आपने कहा मुझे कोई ऐसा प्रोडक्ट बताएं इट्स अ वेरी वेरी सिंपल आप मार्केट से एक मास्क खरीदिए ये वाला इसको कहते हैं KN95 और ये बड़ा सिंपल है हमारे यहां हमने ये मास्क उठाया और उठाने के बाद हमने इसको बनाया तो हमें हैरत हुई इस बात की विद इन वन आवर एक मशीन के ऊपर ये 200 मास्क बन सकते हैं 200 मास्क विदाउट एनी प्रोफेशनल मशीन यहां बड़ी कंपनियां बना रही हैं तो आप भी इसके अंदर आ सकते हैं बड़े आराम से आप इसकी ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं आप इसके अंदर कोई ऐसा काम कर सकते हैं जो प्रेजेंटली पोजीशन के अंदर आप कर सकते हैं इसको तो व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू इज के देखिए घर पे बैठ कर सोचने से नहीं होगा बात ये जो आप अभी मुझे बैठा हुआ देख रहे हैं इट्स अ 5 o'clock हियर एंड आई एम सिटिंग इन माय ऑफिस आई स्टार्टेड माय वर्क 8 o'clock इन द मॉर्निंग एंड टिल नाउ 5 o'clock आई एम सिटिंग इन माय ऑफिस और मैं 3,000 to 4,000 सूट डेली बना रहा हूं हालांकि अगर मैं चाहता तो मैं भी जाके आई एम वन ऑफ द लीडिंग बिजनेसमैन मैं भी बैठ सकता था जाके बट इट्स नॉट माय टारगेट टू प्रूव माय सिटीजनशिप कि मैं पाकिस्तान का एक बहुत ही बाशऊर इंसान हूं और आज अगर मेरे मुल्क को जरूरत है तो मैं ये काम कर सकता हूं यू नो द फर्स्ट टाइम व्हेन आई प्रोवाइड दीज ड्रेसेस टू नेशनल प्रोविंशियल डिजास्टर मैनेजमेंट सेल दे वाज सरप्राइज क्योंकि मैंने उनको 500 रुपए के अंदर दिया जो सूट 1700 रुपए का बिक रहा था चाइना का या किसी और कंपनी का और मैंने उनको 500 रुपए का दिया और ये कह के दिया कि ये मेरी जिम्मेदारी है इसके अलावा
जो इसका जो जब मेरे पास ये प्रॉफिट आता गया तो मैंने ये कहा कि इसका जो भी थोड़ा बहुत प्रॉफिट मिलेगा वो भी मैं अल्लाह की राह में खर्च करूंगा। तो ये चीजें जो है इंसान को पेट्रियोटिक बनाती हैं, मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए बहुत जरूरी होती हैं। और यही चीजें मैं अपने नौजवानों को भी बोलना चाहता हूं कि डोंट कॉन्सेंट्रेट कि भाई आप अगर MBA करते हैं तो एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में जाके बैठेंगे, एंटरप्रेन्योर बने। I started with 3,000 rupees. Now my company is 500 million. तो आप ये सोचें कि from 3,000 to 500 million ये सफर किस तरह तय हुआ? There is no shortcut. You have to put yourself 100% for this country, for yourself, for your family. Thank you. Thank you so much, Shuja sahab. जिस तरह उन्होंने कहा, देखें बात ये है कि करने से होगा कुछ, और जिस तरह मैंने भी अपनी प्रेजेंटेशन में कहा था, we have to create that passion, that motivation every level. हमें मेहनत करनी है। मुझे इस पॉइंट के ऊपर एक अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है, बिकॉज हम एक बड़े ही सीरियस सिचुएशन से निकले हैं। पिछले अगर आप 10 साल देखें, हम आज लाइक 500 डेथ्स हैं, एंड इफ यू कैन रिकॉल शायद दो बॉम्ब ब्लास्ट में जो रोज हुआ करते थे, दो बॉम्ब ब्लास्ट में हमने इतनी लाशें उठाई हुई हैं। तो इसलिए वी हैव एन अपॉर्चुनिटी टू ग्रो। अभी आपको उन्होंने मास्क दिखाया, लुक आई एम ऑल्सो सिटिंग इन माय ऑफिस एंड आई हैव दिस मास्क रेडी, क्योंकि आगे 5 जुलाई आ रही है। आई गॉट अ रिक्वायरमेंट, दो आई मेक ग्लव्स, लेकिन साथ ही रिक्वायरमेंट आई एंड वी आर टारगेटिंग इट, क्योंकि भी ठीक है 5 जुलाई को आपने कैसे टारगेट करना है सप्लीमेशन प्रिंटिंग के साथ। अब ये डिजिटलाइजेशन की आपने बात की, व्हाई नॉट के इस वक्त आपके जितने लोग आईटी के हैं, स्पेशली यूएमटी के, दे शुड हैव देयर ओन फेसबुक पेज, दे शुड स्टार्ट मार्केटिंग ऑन दैट। बाकी आपने कहा एक मोटिवेशनल स्टोरी, लोग एक बड़ा चैलेंज था इस वक्त सियालकोट में इंडस्ट्री ओपन करने का, क्योंकि डेफिनेटली इट्स अ बॉर्डर एरिया, कुछ लिमिटेशंस थी, आर्मी वॉज ऑल्सो वेरी कॉन्शियस कि भाई हम किस तरह जो है वो लॉकडाउन को ईज आउट कर सकते हैं। तो काफी एक मंथ जो है ना डिस्कशन चलती रही, एंड देन वी इन सियालकोट दे कमिटेड के यस वी विल एक्सपोर्ट एटलीस्ट $410 million वर्थ गुड्स विद इन 3 months। ठीक है, तो हमें इजाजत मिली फाइनली 15th April से पहले, या 10th April के अराउंड ना, जिसमें SOPs आप फॉलो करेंगे, 25% लेबर के साथ काम करेंगे, एंड आई एम कैन प्राउडली टेल यू, कल मेरी TDAP के डायरेक्टर से बात हुई एंड ही कंफर्म दैट ऑलमोस्ट $300 million का माल चला गया है। और उन्होंने फोन कॉल्स की, क्योंकि जो परचेज ऑर्डर्स लिए थे, दे आर एक्सपेक्टिंग फर्दर $90 million एक्सपोर्ट टिल ईद। आप कह रहे हैं पॉजिटिव स्टोरी ये है कि दे गेव अस द चांस, वी टुक दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी, और $390 million हमने 3 माह गए थे, हम उसको 1.5 से 2 माह में कर लेंगे इंशाल्लाह। तो $390 million की एक्सपोर्ट उसमें हो रही है। तो लेकिन इनिशिएटिव चाहिए, एक नेशनल ड्राइव चाहिए, जिस तरह आप शुजात साहब ने डिस्कस किया, यू हैव टू मेक अल्लाह योर पार्टनर एज वेल। ठीक है, आप इस पैशन के साथ करें, क्योंकि देखिए आई स्टिल रिमेंबर एक मेरा दोस्त है फैसलाबाद में ग्लव्स बिजनेस में, तो वो मुझे कहता था मेरे वालिद साहब क्या करते थे कि हर दिन कमाई का नहीं होता, तो शायद दीज डेज आर नॉट फॉर बेसिकली अर्निंग, लेकिन ये प्रोसेस सारे जो मैं भी चला रहा हूँ या इसमें शुजात साहब ने जिक्र किया, दिस इज ओनली जस्ट टू सस्टेन आवर लेबर। और मैं आपको अपडेट करता जाऊं, मेरा नहीं ख्याल, मुझे अभी तक कोई इंस्टेंस सियालकोट में नहीं मिला कि जिसकी परमानेंट लेबर हो और उसने उसको फिलहाल अभी तक ले ऑफ किया हो। और ला करें वी गेट बैक ऑन वर्क और हमें कोई ऐसी सिचुएशन पे ना जाना पड़े, तो थिंग्स आर पॉजिटिव। और जिस तरह ऑफकोर्स कुछ प्रोफेसर भी हैं इसके अंदर, आई वुड जस्ट रिक्वेस्ट यू टू लाइक डिलीवर पॉजिटिविटी, हर एक को पॉजिटिव करें, हर एक को स्ट्रीम में लेकर आए, एंड जो हमारा यूथ है अगर वो चैनलाइज हो गया तो वी कुड बी अ सुपर पावर वेरी सून ऑन द कंट्रीज के पॉइंट ऑफ व्यू से, सुपर पावर तो ऑफ कोर्स अल्लाह ऊपर बैठी है। थैंक यू सर। आई वुड लाइक टू ऐड वन स्मॉल पॉइंट, अगर इफ यू काइंडली अलाउ मी डॉक्टर साहब। देखिए अगर बीइंग अ बिजनेस लीडर हम भी ये कहें कि इस वक्त ये परेशानी है, नहीं जा सकते आगे, तो फिर मोटिवेशन के लिए, जब बिजनेस लीडर बिजनेस के लिए मोटिवेशन के लिए आगे नहीं आएगा तो आप नहीं आएंगे आगे। सो इसके अंदर हमको एक बहुत ही पॉजिटिव पीस ऑफ माइंड के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा, और उसी के अंदर अपने आने वाली जनरेशन को ये बावर कराना पड़ेगा, इस बात के लिए राजी करना पड़ेगा कि देयर इज नो शॉर्टकट एंड दिस इज द बेस्ट टाइम टू इन्वॉल्व योरसेल्फ। डोंट स्केयर्ड विद दिस कोरोना वायरस, डोंट स्केयर्ड, फाइट विद देम, एंड देखिएगा आपके इंशाल्लाह एज फार एज द इकोनॉमी इज कंसर्न विल बी फ्लाई। थैंक यू वेरी मच सर। आई वुड लाइक मिस्टर फिरदौस मलिक फ्रॉम इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर टू आस्क अ क्वेश्चन। हिज क्वेश्चन वाज वेरी वैल्यूएबल इन द चैट। I would like him to ask himself if he is available here, Mr. Firdaus Malik.
अस्सलाम वालेकुम सर। हेलो। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। एक्चुअली आई हैव टू स्मॉल क्वेश्चंस। वन क्वेश्चन इज दैट हाउ डिजिटल वी आर एज अ यू नो पाकिस्तानी सिटीजंस टू फाइट द COVID-19 क्राइसिस, एंड द सेकंड क्वेश्चन इज आर आवर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस इन लाइन टू सपोर्ट स्टार्टअप्स एंड एंटरप्रेन्योरशिप। थैंक यू सर। हेलो ओके क्वेश्चन फर्स्ट आई कुडंट हियर प्रॉपरली बट फॉर क्वेश्चन टू आई कैन से दैट व्हाट इज द रोल ऑफ इंस्टीट्यूशंस इन ओवरकमिंग दिस पैनडेमिक सिचुएशन इन द कंट्री। आई कैन से वेरी क्लियरली अबाउट दिस दैट मोस्ट ऑफ द एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस आर very minutely observing the situation, and they have assigned the responsibility to their faculty members, to their academic advisor and other people, that they should play their role in overcoming this problem. Second thing is this one, that if we look at the situation, small industries, they are important thing. They can play their effective role in the development of our country. For example, we can see there is a huge demand of various products. Look at the situation of Pakistan. In couple of months, Pakistan is suffering with the problem, but still there is a one important aspect. As the lockdown is relaxed, you can see how much is the demand in the from the domestic side. Foreign side demand, I am not talking about now. We can see that people has a purchasing power in the country, and if government is able to apply, use, and implement SOPs properly, it will not be a big problem for Pakistan economy to play its role in the overcoming the problem. Particularly the educational institutions, they are playing their role very effectively. They have a lot of series of webinar series are flooded in even UMT, in SBE, in other school. We can see every day 3 to 4 webinars, they are being conducted and organized. So this is the way we can, play the role. As a teacher, we explain our students, we explain our audience, we have to, give advices to the industrialist. We can ask the government to do this and not to do that. This is the way we are, playing our role. Hopefully, after a little bit while, we can see that our country will be in better position. I have a question, sir. Yes, please ask Mr. Mubashir Rao. Sir, Pakistan economy is facing many problems. I will talk about fiscal sectors. We have already a shortfall in our revenue collections. जो काफ़ी डिक्रीज हुए हैं, ये मार्च में 15% डिक्रीज हुए हैं। ये तो पाकिस्तान इकोनॉमी जब हमारे जो रेवेन्यू कलेक्शन में हमें शॉर्टफॉल हम फेस कर रहे हैं, तो हम इसकी जो वो कमी जो है उसको हम कैसे फिलअप करेंगे? आया पाकिस्तान विल गो टू द एक्सटर्नल IMF, द वर्ल्ड बैंक, या हम अपनी एक्सटर्नल कैपेसिटी को, प्रोडक्शन कैपेसिटी को इस लेवल तक बढ़ाएंगे कि हम अपने जो मुल्क के एक्सपेंडिचर्स हैं उसको हम कवर अप कर सकें? And second is that I am observing the news. State Bank has reduced the policy rate to 8%, 100 BPS. उन्होंने further इसको decrease किया है. तो सर इसके impact क्या होंगे economy के ऊपर के? क्योंकि हम अपने policy rate को continuously downfall position पर देख रहे हैं. इसके ऊपर सर मैं analysis चाहूँगा आपके. Thank you very much. गिनती करो. That's I would like you to give your valuable suggestion on it.
शुजात साहब ये सवाल मुझसे किया गया It was open question, so I would like everyone to give small. Okay, first of all, I would like to address the first part of the question. कि आपने ये कहा कि इकोनॉमी को किस तरह establish करेंगे. सबसे पहले तो देखें आप एक बात समझें कि पाकिस्तान is borrowing three or four financial institution. Number one is IMF, number two is World Bank, Asian Development Bank. तो ये जितने भी ये donors हैं ये इन्होंने सब ने अपनी जो रीपेमेंट्स है उसको रिस्केड्यूल कर दिया है यानी इसका मतलब है फॉर द नेक्स्ट 6 to 8 मंथ पाकिस्तान पे अभी कोई इस बात का डर नहीं है कि पाकिस्तान को कोई पेमेंट देनी है जिसकी वजह से पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं वो गोइंग डाउन ये नहीं होगा इसके अंदर तो पाकिस्तान को एक पॉजिटिव साइड मिली है जिसकी वजह से दूसरी बात ये कि बहुत सारे डोनर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान को सपोर्ट करना शुरू किया है जिस तरह से वर्ल्ड बैंक ने 1.40 बिलियन डॉलर्स की पाकिस्तान को इमदाद दी है विद नो इंटरेस्ट और वो इमदाद ये है कि उसके अंदर आपको उसकी कोई रीपेमेंट नहीं है कोई ऐसी आपके पास कंडीशंस नहीं है जिसकी वजह से अगेन आपके लिए एक बेहतरीन वो मिलेगा चांस मिलेगा थर्ड वन इज द ऑयल प्राइसेस एंड द ऑयल बिल द ऑयल इंपोर्ट बिल इज गेटिंग डाउन तो इसकी वजह से देखिए इकोनॉमी जो बेस करती है ना वो जिन पिलर्स पे बेस करती है वो दोस पिलर्स आर स्टिल स्ट्रेंथन वो अभी मेरी नजर में बीइंग अ इकोनॉमिस्ट अभी इतने वीक नहीं हुए हैं कि हाँ हमको जो प्रॉब्लम हो रही है वो डोमेस्टिक प्रॉब्लम आ रही है जिसके अंदर पावर्टी जो है वो मेन इश्यू है जिसके अंदर जॉब्स जो है वो मेन इश्यू है जिसके अंदर बेसिक नेसेसिटी ऑफ लाइफ जो है मेन इश्यू है बट इसकी वजह से आपकी इकोनॉमी नहीं डिस्टेबल होगी इसकी वजह से आपको इकोनॉमिकल दुनिया के अंदर कहीं शर्मिंदगी नहीं होना है या आप बैंकरप्सी की तरफ नहीं जाएंगे आपको एक इंटरनल इश्यू का सामना करना पड़ रहा है और आपको अगर आज आपकी एक्सपोर्ट 59% डाउनफॉल है तो देखिए उसके ऊपर कोई दुनिया का कोई मुल्क या दुनिया का कोई फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन चीख नहीं रहा आपके ऊपर बट यही सिचुएशन एक साल पहले डिफरेंट थी वहां लोग हमको एक वीकेस्ट इकोनॉमी के तौर पे ले रहे थे तो मेरे अपने नजरिए के मुताबिक अभी कोई ऐसा खतरा इकोनॉमी के लिए नहीं है कि जिसकी वजह से हमको कहीं बहुत ही वर्स्ट कंडीशन में जाना पड़े शुक्रिया और इसमें मैं एक चीज और ऐड करता जाऊं कि जो अभी बेस रेट कम किया है उसका जो फायदा इस वक्त सिर्फ गवर्नमेंट पे 1.3 ट्रिलियन रुपीस का है जो ये बेस रेट नीचे लेकर आए थे अब 9% पे अब तो खैर 8% पे आ गया तो डेफिनेटली वो बेनिफिट होगा गवर्नमेंट के लिए भी और प्लस जो है ना बिजनेसेस के लिए भी कि जितना भी बेस रेट नीचे आता जाएगा तो डेफिनेटली वो बूस्ट मिलेगा इकोनॉमी को तो वो एक बड़ा ही लाइक पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा उसके लिए डेफिनेटली वो जो हॉट कैश था वो गया है लेकिन आई गेस क्योंकि बाकी एंड से जिस तरह भी डिस्कस किया शुजात साहब ने हमारे पास वो काफी इन्फो आ गया है तो आई थिंक दैट विल कवर दैट थिंग्स अप तो मेरे ख्याल में तो बाकी आपने कहा कि सिंपल सी बात है कि जिस तरह मुल्क की इकोनॉमी इट्स ऑलमोस्ट द सेम जैसे अभी घर की इकोनॉमी है यू हैव टू डू सेविंग्स आपने देखना है कि आप किस तरह अपनी इम्पोर्ट्स लग्जरी से जो है वो मिनिमाइज कर दें आप कम से कम पैसे जाया करें इम्पोर्ट्स के ऊपर अपनी कंजम्पशन में नेसेसिटीज जब होंगी उन्हीं को आप यूज करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी जो है वो सेविंग्स होगी आपकी इकॉनमी जो है वो बेहतर लाइंस पे रहेगी तो बड़ा सिंपल सा रूल है कि आपने इम्पोर्ट्स को कम करना है अपनी प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है और अपनी नीड्स खुद पूरी करें और जो एक्सेस हो उसको आप एक्सपोर्ट करें थैंक यू वेरी मच सर सो दिस वाज वेरी गुड सेशन आई वुड लाइक वन लास्ट क्वेश्चन फ्रॉम डॉक्टर अमरीन ज़ेब प्लीज इफ यू आर अवेलेबल प्लीज आस्क योर क्वेश्चन सर आवाज आ रही है मेरी हाँ हाँ बिल्कुल बहुत अच्छी आ रही है आवाज जी सर थैंक यू सर फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम वेरी थैंकफुल टू यू आपने मुझे इतने इंफॉर्मेटिव सेशन में बुलाया और मुझे बहुत ही अच्छा लगा खासतौर पे शुजात साहब को मैं कहूंगी कि उनका बहुत ही इंफॉर्मेटिव सेशन था और आई एम ऑल्सो वेरी पॉजिटिव पर्सन सो हमेशा मुझे पॉजिटिव बातें मैं इकोनॉमिक्स प्रोफेसर हूँ तो मुझे पॉजिटिव चीजें हमेशा अच्छी लगती है उन्होंने बिल्कुल सही कहा कि एज अ इकोनॉमिक्स हम हर चीज में पॉजिटिव चीजें देखते हैं और ढूंढते हैं तो आई एम वेरी थैंकफुल टू शुजात साहब के उन्होंने बहुत ही अच्छी और इंफॉर्मेटिव बातें थी एक्चुअली मुझे है कि हम अपने यंग को यूथ को ये चीज करें कि वो काइंडली जो के
इसकी इसमें करेंगे बिजनेस एंटरप्रेन्योर आर अ वेरी इंपॉर्टेंट इन नाउ डेज सो पॉजिटिविटी बहुत अच्छी चीज है और कुछ चीजें हैं और सर आपने जो बातें की थी उसमें मेरे ख्याल में एज यू आर पॉवर्टी तो है पर अनएम्प्लॉयमेंट और हाइपर इन्फ्लेशन आई थिंक इकोनॉमिक्स में देखती हूँ कि ये चीजें बहुत ही डेंजरस है हमारे लिए तो आपका क्या ख्याल है कि अगर ये कोविड 19 खत्म हो जाएगा तो उसके बाद कौन सी सिचुएशन में अनएम्प्लॉयमेंट आर मोर डेंजरस और हाइपर इन्फ्लेशन आर मोर डेंजरस इन दैट सिचुएशन This is, you know, just theoretical question. What I can say, you know, if we look at the situation of Pakistan. Look, sir, current situation mein jo hum abhi dekh rahe hain, already we are facing poverty. That's true. But we are not in unemployment, especially in economics, we saw the unemployment and hyperinflation, especially inflation, is a very major objective. So in situation mein, kaun si cheez more dangerous hogi? क्योंकि मेरा पर्सनल जो अपना थॉट है वो ये है कि इन्फ्लेशन इज अ मोर डेंजरस फॉर अस एक्चुअली वी लुक एट द सिचुएशन ऑफ इन्फ्लेशन वी हैव टू लुक एट द नेचर ऑफ द इन्फ्लेशन इफ इट इज डिमांड पुल इन्फ्लेशन देन इट्स नॉट अ बिग प्रॉब्लम वी कैन कंट्रोल इट विद द हेल्प ऑफ फिस्कल एंड मॉनेटरी पॉलिसी बट इफ इट इज यू सी द कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन दैट्स वेरी डेंजरस फॉर द इकोनॉमी We have to see, you know, how we can overcome the problem of cost push inflation. That's what we have to see. We have to control the, you know, expenditure, particularly on the production level. Gross level pe zyada dangerous hai. If we look at the situation of Pakistan, in Pakistan we have a, you know, labor force, and that is young labor force. We have, you know, educated youth. So we are, you know, one of the lucky country of the world where, you know, youth proportion is higher as compared to the old people. And we can utilize those, you know, educated youth and young people in the production process. Actually, the main problem which Pakistan was facing before COVID-19, that was the, you know, the first problem they were facing because of the poor quality of the product. Because we were using the you know, less sophisticated technology in the production process. And that's why our quality of product was very low. On the other side, we can see that the, you know, benefit was this one, that our cost of production is relatively low as compared to developed countries. So Pakistan can get, you know, benefit of the competitiveness on the basis of, you know, cost of production. So we can continue to support the poor class of the society. That might lead to the, you know, little bit inflationary pressure to the economy. But at the same time, when our production is revived and we can get the, you know, major share in the export, particularly in developed country, particularly of those goods which they are not capable of producing because of the high, you know, wage rate over there, their cost of production is relatively high. That's why they are looking at Pakistan for, you know, for getting the, you know, stuff which they are, you know, producing. Pakistan is producing. So the competitiveness is highly important. So in this scenario, if I look at the situation, hyperinflation is not very much problem. It can be overcome through providing, you know, job opportunities to the people so that they may be, you know, showing some kind of production and our productivity increases. We can be in a position to export it to the other country. And in this way, we can control the inflation. And one more thing is this, you know, because our taxation system need to be, you know, little bit revived on the basis of this, you know, pandemic situation. Situation, with that situation so that we can control the economy. Thank you very much, Ambreen Dev. You are from Jamshoro University. She is chairman of the Department of Economics. She has a very, you know, keen eye on economic parameters. And I really appreciate your questions.
Thank you. Sir, I'm also very thankful to you, Shuja Saab, Nadeem Saab. It's really informative, for me. Thank you so much. Thank you. Thank you, everyone, for attending. I would like the guest, if they have to add some into the comments of Dr. Hafeez. Otherwise, I would like to conclude today's webinar. Where Sir Shujaat Saab and Sir Asad Naseer Saab, if you want to add something. I just want to say one thing, that tomorrow we have another webinar, and we are also trying to cover some of the other aspects of economy. I strongly encourage and request all of you just to please, you know, log in tomorrow at 3 o'clock. That is also COVID-19 and Pakistan economy, but we are taking the different sectors of the economy in that. That's sir, I have a question, sir, please. Please ask, Ms. Hira. Okay, sir, I'm asking. What do you say? Anyhow, okay, it's fine. So tomorrow, please log in. At 3 o'clock, we have another webinar series, second one. And one more thing is, after Eid, we have a plan to go with the international, participants also from foreign countries. And we are always, looking to you guys just to contribute for the betterment of our country. And we have to protect our country. We have to, stand by our country in every circumstances. And our educational institution, UMT, is particularly, playing its role, highly, vital role in the revival of our country by giving, some kind of suggestions to the authorities, to the private enterprises and others. Thank you very much from my side. That's what I want to say. Please log in tomorrow at 3 o'clock. Noman Arshad. Thank you very much for attending this webinar in a Ramadan time, and your patience to listen to guests and very valuable suggestions provided by guests. I have shared one Google form survey in the chat. If you can please see and give your valuable suggestions for our future webinars. And there is one link shared to our WhatsApp group that gives you an update on our coming webinars. And I would like everyone to join us tomorrow at 3 p.m. for another valuable discussion on coronavirus and role of economics in it. And hopefully you will enjoy the next session too. And see you tomorrow. We will be closing this session in 2 minutes. Thank you very much. If meanwhile, you can open the Google form in the chat and give your suggestions, positive points and negative points, if any. And it will be very helpful for us to improve our webinar quality and engagement of the industrial and academic personalities.